गुड मॉर्निंग एवरी वन, सो वेलकम यू. हेलो डॉक्टर्स, सो टुडे वी विल बी डूइंग इमेज, आवर फर्स्ट इमेज बेस्ड क्लास इन पैथोलॉजी. एंड वी आर आई हैव टेकन सम ऑफ द इमेजेज विच हैज़ बीन आस्क्ड इन योर एग्जाम एंड विच मे बी आस्क्ड इन योर एग्जाम इन द कमिंग एग्जाम. सो इमेजेज फ्रॉम योर जनरल पैथ. सो वी हैव टेकन, देर आर लॉट ऑफ इमेजेज. सो एंड बस बेसिकली दोज इमेजेज विल बी क्लियरिंग योर कंसेप्ट रिगार्डिंग द सब्जेक्ट मैटर. सो वी हैव डन द थ्योरी पार्ट ऑफ दैट एंड इन दैट थ्योरी पार्ट ऑल्सो वी हैड कवर्ड दोज इमेज. नाउ आई हैव जस्ट कलेक्टेड दोज इमेजेज अगेन एंड सो वी हैव इमेजेज. ओके, वी हैव विल डू क्लास ऑफ रिलेटेड इमेजेज. देन वील डू क्लास, वी विल ऑल्सो हैव सम फ्लो चार्ट्स. सो फ्लो चार्ट्स, देन वील ऑल्सो हैव सम टेबल्स. सो टेबल्स, सो बेसिकली दिस आर the quick method of revising. Okay, so these are the quick methods of revising images, flowcharts and tables. And today we will be doing that same thing. We will take sources of images, flowcharts and tables, and basically these two classes will be dedicated to this thing only. Okay, the important images, important flowcharts and important tables which you should remember, and that will help to clear your concept, and also lot of questions can be based solved by those tables itself. Okay, so today we'll start with that. Myself, I am Dr. Anil Sharma. And I have been teaching you pathology, and we are doing at present general pathology. Okay, general pathology, systemic pathology, we'll enter after this general pathology. Basically, we are so general pathology, and you can just subscribe Unacademy. You can do subscription to Unacademy. Unacademy is a very important platform, and it's going to be one of the most important online platform for learning. Okay, and nowadays online learning is very much important, because most of the questions ya the videos mein aa jate hain ya usme MCQ, sorry, images mein aate hain. So okay, so basically NEET will have around 35 to 45% of question as videos or images, and AIIMS will have more than 50% questions. Okay, more than 50% questions image mein hi aayenge. So basically so now the world will be turning, or the questions must will focus on the images. So jitne bhi pehle previous year questions the unko ab image mein convert kar diya jayega zyadatar. So basically that is a good news also, because aapke paas jo to past year questions the, past year questions ko ab unhi ko modify karke image bana diya jayega. So basically if you are doing, you can just crack your exam by properly looking or properly solving those past year questions and try to convert those past year questions into image, ki is question mein image ban sakta hai kya. Theek hai, to un question ko utha lo aur pad lo, basically you kahin na kahin exam mein aapko wo image related question dikh jayega. Theek hai, so that is a good news also and a bad news also uske liye jo ki new image se darte hain. Basically images are actually और इजी थिंग है, इमेज और इजी बना देता है एग्ज़ाम को, क्योंकि आपको एक तो इमेज याद करने में जी, और थ्योरी, बड़ा बड़ा थ्योरी तो आप याद कर नहीं सकते, लेकिन इमेजेस आपके, अगर आपके याद करने में, यू जस्ट कैन सी विजुलाइज दोज थिंग्स एंड दैट बिकम्स इजी फॉर रिमेंबरेंस. एंड इसके लिए तो एक इमेज इजी याद करने में इजी हो जाता है. एंड बेसिकली व्हेन यू नो दैट दिस मच क्वेश्चंस विल बी टेकिंग इमेजेस, तो आप उसमें ज़्यादा ध्यान दोगे और वो जो इजी चीज़ है वो फिर आराम से कर लोगे. ठीक है, सो वेरी मच इंपॉर्टेंट. विल ऑल्सो, आई एम ऑल्सो प्लानिंग टू डू अ क्लास रिगार्डिंग द इंस्ट्रूमेंट्स जो कि आपके पेडियाट्रिक्स, सर्जरी और उसमें यूज़ होता है. दो नॉट माई सब्जेक्ट, बट ऑब्वियसली इंस्ट्रूमेंट्स आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो पेडियाट्रिक्स, सर्जरी एंड ऑब्वियसली गाइने में यूज होने वाले इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में भी आई एम प्लानिंग टू डू अ क्लास. इफ़ आई हैव टाइम आई एम प्रिपेयरिंग, अगर अच्छा क्लास हुआ तो मैं ज़रूर आपको, आई जस्ट प्रेजेंट दैट इन ए स्पेशल क्लास. ओके, सो जस्ट कमिंग टू द, नाउ यू कैन सब्सक्राइब विथ माई कोड, मेरा कोड यूज कर सकते हैं, दैट इज़ ANILIVE. So you can use my code, this ANIV, so to get 10%, you can avail 10% of discount. Okay, so now let's come to the, as our trend by now, those who are watching my video, those who have watched previous videos, so we have a trend. At least mere video mein agar aap 15 minute bhi shuru ke baithte hain to kuch na kuch leke hi jaate hain. Theek hai, so basically you have, we have aaj ka gyan. So basically here aaj ka gyan is I give something about pathology. So आज pathology के बारे में तो कुछ खास नहीं है. So ये एक electron microscope का picture है, EM. So electron microscope का picture है, and this is a stool examination. Okay, stool examination of a baby, a child. एक child का इसको stool examination है, और वहाँ पर तीन चीज़ mark कर दिया गया है, एक, दो and तीन.
So basically, this is you can have you will be given a history of gastroenteritis. Gastroenteritis ka history hai. ओके गैस्ट्रो एंटराइटिस एंड गैस्ट्रो एंटराइटिस इज कॉज बाई मैक्सिममली बहुत ऑर्गेनिज्म कॉज कर सकते हैं बट ब्रॉडली हम अगर बात करें तो बैक्टीरिया वायरस ओके सो ये कॉज कर सकते हैं. बैक्टीरियल एग तो कुछ नहीं लग रहा है यहाँ पे. सो नॉन ऑफ दिस लुक्स लाइक अ बैक्टीरियल एग. सो दिस आर मस्टली बिकॉज दिस आर और यू कैन बी ऑल्सो गिवन हियर बिकॉज वायरल गैस्ट्रल एंटराइटिस. सो वायरल गैस्ट्रल एंटराइटिस सो ए बी सी दे सकते हैं ए बी सी. ओके सो बेसिकली गैस्ट्रो वायरल एंटराइटिस कॉमन कॉज क्या होता है. सो बेसिकली रोटा वायरस से होता है. सो दिस इज रोटा वायरस. ये रोटा वायरस है ठीक है. ये रोटा वायरस है. ये आपका कोरोना वायरस है ठीक है. ये कोरोना वायरस है ठीक है. सो दिस इज कोरोना वायरस. दिस इज कोरोना वायरस. दिस इज रोटा वायरस एंड दिस आर सम अदर स्पेशल स्मॉल स्मॉल वायरसेस है. ये स्मॉल वायरसेस है. सो बेसिकली दिस इज अ स्टूल फ्रॉम अ चाइल्ड. ओके तो स्टूल में भी आप इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में कोरोना देख सकते हो वाया स्टूल ऑल्सो. ओके स्टूल में भी हो सकता है. सो दिस इज अ कोरोना वायरस. दिस इज रोटा वायरस एंड दिस इज बेसिकली व्हाट यू कॉल योर सम स्मॉल वायरसेस यूज इन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में दिख सकता है ठीक है. सो पैथो में आज कुछ नहीं है, बस इतना ही है. नाउ कमिंग टू द ये आज मैंने मेडिसिन का लिया आज का ज्ञान. सो मेडिसिन से लिया है. सो मेडिसिन में बेसिकली वी विल टॉक अबाउट क्रैकल्स के बारे में आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन. सो क्रैकल्स दे आर दिस बेसिकली रेस्पिरेटरी सिस्टम में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है. सो ब्रीफ डिसकंटिन्यूस पॉपिंग साउंड हर्ड ऑन द चेस्ट ऑस्कल्टेशन. सो बेसिकली यू नीड टू नो दिस कि चेस्ट ऑस्कल्टेशन में दिस अ ब्रीफ डिसकंटिन्यूस पॉपिंग साउंड दिखता है. सो बेसिकली नाउ कोर्स क्रैकल एंड फाइन क्रैकल हो सकते हैं. टू टाइप्स ऑफ क्रैकल्स हो सकते हैं. सो कोर्स क्रैकल इट इज बेस्टली अंडरस्टूड और अकर्स इन बोथ फेज ऑफ रेस्पिरेशन. ओके इट फेज इन द बोथ फेज ऑफ रेस्पिरेशन में होता है. नाउ दिस इज हर्ड ड्यूरिंग द मिड टू लेट इंस्पिरेशन में होता है ठीक है. सो कोर्स क्रैकल ये बोथ फेज ऑफ रेस्पिरेशन एक्सपिरेटरी एंड एक्सपिरेटरी इंस्पिरेटरी फेज में होता है. बट फाइन क्रैकल्स दे आर मिड टू लेट इंस्पिरेशन में दिखेगा ठीक है. सो नाउ दिस इज एन एमसीक्यू पॉइंट ठीक. नो प्रिडिक्शन फॉर एनी पार्टिकुलर एरिया ऑफ लंग. कोई कोर्स क्रैकल्स कहीं भी हो सकता है. नाउ दिस स्टार्ट्स इन द बेसल पार्ट ऑफ द लंग. फाइन क्रैकल्स स्टार्ट्स इन द बेसल पार्ट ऑफ द लंग. दिस इज ऑल्सो एन एमसीक्यू. इट कैन बी अल्टर्ड बाई कॉफिंग बट नॉट बाई बॉडी पोजिशन चेंज. ओके सो इट कैन बी अल्टर्ड बाई बॉडी पोजिशन चेंज बट रिमेन्स अनअल्टर्ड बाई कॉफिंग. सो फाइन क्रैकल्स ये भी एक एमसीक्यू है. देन इट कैन बी ट्रांसमिटेड टू माउथ. इट इज नॉट ट्रांसमिटेड टू माउथ एंड इट इज प्रोड्यूस्ड बाई गैस पासिंग थ्रू एयरवे विच अंडरगो इंटरमीडिएट ओपनिंग एंड क्लोजिंग. इट इज प्रोड्यूस्ड बाई सडन इंस्पिरेटरी ओपनिंग ऑफ स्मॉल एयरवेज विच वेर हेल्ड क्लोज ड्यूरिंग द प्रीवियस एक्सपिरेशन. ओके सो प्रीवियस एक्सपिरेशन में जब जो क्लोज रह गए थे उनको सडनली ओपनिंग होना दैट इज इंस्पिरेटरी ओपनिंग ऑफ द स्मॉल. सो बेसिकली एक्सपिरेशन के टाइम में अच्छी तरह से नहीं हुआ था, अब इंस्पिरेशन के टाइम में ज़्यादा फोर्स लगता है तो वो इंस्पिरेशन थे इसीलिए ये इंस्पिरेशन में दिखता है ठीक है. इसीलिए ये इंस्पिरेशन में दिखता है ठीक है. क्यों? क्योंकि एक्सपिरेशन के टाइम में जब आप एयर निकाल रहे हो तो आपके जो एयरवेज हैं वो अच्छी तरह से नहीं खुले थे. नाउ विथ इंस्पिरेशन फोर्सफुल्ली दे विल ओपन एंड दे विल रिजल्ट इन टू अ पॉपिंग साउंड. ओके पॉपिंग निकलने का पॉपिंग साउंड आता है. सो दिस इज बेसिकली सीन इन फाइन क्रैकल्स. ओके एंड ये इंटरमीडिएट ओपनिंग एंड क्लोजिंग. सो दोनों एक्सपिरेशन इंस्पिरेशन दोनों फेज में दिखता है कोर्स ठीक है. सो नाउ क्लासिफिकेशन अकॉर्डिंग टू द रेस्पिरेटरी फेज इन विच इट इज हर्ड. सो अर्ली इंस्पिरेटरी क्रैकल्स आपको स्मॉल एयरवे डिजीज में दिखेगा. ओके अर्ली स्मॉल लाइक ब्रोंकियोलाइटिस. मिड इंस्पिरेटरी क्रैकल्स अब ये देखो इसमें फाइन ही होते हैं. ओके पल्मोनरी इडिमा एंड पल्मोनरी फाइब्रोसिस में देखेगा. लेट इंस्पिरेटरी क्रैकल्स ब्रोंकियल सिक्रीशन इन सीओपीडी निमोनिया लॉन्ग एब्सेस ट्यूबरकुलर लॉन्ग कैविटीज में दिखेगा. एंड क्रैकल थ्रू आउट इंस्पिरेशन एक्सप्रेशन ब्रोंकाइटिस में दिखेगा ठीक है. सो बेसिकली दिस इज इंस्पिरेशन एंड एक्सप्रेशन कोर्स काइंड ऑफ क्रैकल्स है. सो ब्रोंकाइटिस में दिखेगा. नाउ एक क्वेश्चन भी आया हुआ है इससे रिलेटेड. सो दैट ऑल्सो आई पुट इट इन विद इन अ पेशेंट विद पोस्ट ट्यूबरक्लोसिस ब्रोंकाइटिस. नाउ यर सी दे हैव गिवन हिंट अ पोस्ट ट्यूबरक्लोसिस ब्रोंकाइटिस. सो ब्रोंकाइटिस में क्या होता है आपके पास
ये कोर्स क्रैकल होगा, और कोर्स क्रैकल कहाँ पे होता है? सो कोर्स क्रैकल बोथ फेज में होता है, इंस्पिरेटरी एंड एक्सपिरेटरी फेज में होता है. ओके, सो कोर्स क्रैकल इंस्पिरेटरी एंड एक्सपिरेटरी बोथ फेज में होंगे. सो नाउ वेट बेसिकली, सो व्हाट यू डू इज विच ऑफ द फॉलोइंग विल यू ऑब्जर्व ऑन ऑस्कल्टेशन. ओके, सो देर विल बी लेट इंस्पिरेटरी क्रैकल बाय बेसिकली, बट मोर फंडामेंटली यू रिमेंबर क्रैकल्स इंस्पिरेशन में ही आएंगे. ठीक है, बेसिकली सो वेन एवर देर इज ओपनिंग, ओपनिंग करना है तभी आएगा. सो बेसिकली ये लेट इंस्पिरेटरी क्रैकल्स, सो नाउ यू कैन जस्ट सी अवर ईयर, ये फीचर अब आपको काम देगा कि लेट इंस्पिरेटरी क्रैकल कब कर दिख रहा है. ओके, लेट इंस्पिरेटरी क्रैकल्स कब दिख रहे हैं. ओके, दो लेट इंस्पिरेटरी क्रैकल्स आपको इन सब कंडीशंस में दिख रहे हैं. सो ये बेसिकली ब्रोंकाइटिस में नहीं है, बैसिलरी क्रैकल्स बहुत अर्ली एंड लेट इंस्पिरेटरी क्रैकल्स. सो ये बेसिकली द आंसर टू दिस क्वेश्चन शुड बी आवर नंबर सी, बोथ अर्ली एंड लेट इंस्पिरेटरी क्रैकल्स. ओके, ब्रोंकाइटिस में कोर्स क्रैकल्स दिखते हैं. नाउ एमसीक्यू ऑफ द डे में आज मैंने पीएसएम से लिया है क्वेश्चन. सो बेसिकली द क्वेश्चन इज, यू कैन जस्ट आंसर इन योर, यू कैन प्रोवाइड मी आंसर इन योर कमेंट सेक्शन. सो अ स्टूडेंट वॉज कंडक्टिंग टू फाइंड आउट नंबर ऑफ पॉजिटिव लिम्फ नोड्स इन पॉपुलेशन ऑफ ब्रेस्ट कैंसर पेशेंट हु वेंट एक्सली डाइसेक्शन. अ ग्राफ वॉज प्लॉटेड बिटवीन द नंबर एंड फ्रीक्वेंसी ऑफ पॉजिटिव नोड एज प्लेस प्रेजेंट. सो नंबर एंड द फ्रीक्वेंसी ऑफ पॉजिटिव नोड के बीच में ग्राफ बना दिया गया. सो विच ऑफ द फॉलोइंग इज, सो विच वॉट ए बी सी क्या रिप्रेजेंट करता है? इट इज जस्ट आस्किंग ए बी सी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है. सो मीन, मीडियन, मोड, मोड, मीडियन, मीन. सो नाउ जस्ट यू नीड टू नो ए बी सी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है. ठीक है, सो द आंसर टू दिस क्वेश्चन आई विल प्रोवाइड इन द एंड ऑफ द सेशन. यू कैन जस्ट वेट फॉर द एंड ऑफ द सेशन. ओके, यहीं पे आ गया आंसर. विल डू इट इन द एंड ऑफ द सेशन. ओके, सो विच मॉर्फोलॉजिकल चेंज इज सीन इन द फॉलोइंग इमेजेस? सो नाउ टुडे का आज वी स्टार्ट विद आवर इमेज क्लास टुडे. सो बेसिकली दिस इज एन इमेज. सो यहाँ पे एक इमेज दिख रहा है आपको. सो ये किडनी का इमेज लिया गया है. सो किडनी का इमेज, सो ए को रिफ्लेक्ट किया गया कि ये नॉर्मल किडनी है. ओके, सो ये नॉर्मल किडनी जब यहाँ पे अब ये छोटा हो गया है, तो बाय सेंस ही बन रहा है कि ये भी छोटा हो रहा है. सो तो छोटा बेसिकली कैसे हो रहा है? सो बेसिकली ये या तो हाइपोप्लेजिया हो गया है या एट्रोपी हो गया है. तो मेनली किडनी का साइज घट रहा है. सो हाइपोप्लेजिया सिर्फ होना, सो यहाँ पे साइज भी घट रहा है और नंबर ऑफ द सेल्स भी घट रहे हैं. ठीक है, सो बेसिकली दोनों से साइज एंड नंबर ऑफ सेल दोनों घटने का मतलब हो गया. सो साइज एंड नंबर बोथ आर डिक्रीजिंग. ओके, साइज एंड नंबर बोथ आर डिक्रीजिंग. व्हेन देयर इज डिक्रीज इन साइज एंड नंबर, देन ऑब्वियसली दिस क्वेश्चन इज बेसिकली अबाउट एट्रोपी. सो ये क्वेश्चन एट्रोपी से रिलेटेड है. सो द आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी एट्रोपी. सो यह एट्रोपी हो रहा है. ठीक है, नाउ बेसिकली व्हेन यू टॉक अबाउट एट्रोपी, सो आई हैव नॉन सिक्वेंशियली क्वेश्चन रखे हैं मैंने, नॉन सिक्वेंशियली रखा है. ठीक है, और बेसिकली क्वेश्चंस, कई क्वेश्चंस आई हैव मेड माई सेल्फ ऑल्सो कि जस्ट आपको समझाने के लिए. ठीक है, दोज क्वेश्चंस यू माइट हैव नॉट सीन योर एग्जाम्स, और जो क्वेश्चन एग्जाम में आए हैं कुछ क्वेश्चंस मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए भी रखे हुए हैं. सो बेसिकली एंड नॉन सिक्वेंशियली हैं, इधर उधर पड़े हुए हैं, बट सो वी लगे वैसे डिस्कस करेंगे. ठीक है, सो ये एट्रोपी के बारे में, और भी क्वेश्चंस हैं तो उस पेज में फिर से पूरा डिस्कस कर लेंगे. सो बेसिकली यहाँ पे क्या है, एट्रोपी में व्हेन यू टॉक अबाउट एट्रोपी, सो एट्रोपी में साइज घटता है और नंबर घटता है. ठीक है, सो जो साइज घटता है, साइज घटने के लिए, सो साइज घटने के लिए क्या होना चाहिए? आपका साइटोस्केलेटन हो गया. ऑब्वियसली साइटोस्केलेटन में ये जो प्रोटीन्स और इनसे बना होता है साइटोस, इसको घटना जरूरी है. ठीक है, साइज में दिस शुड रिमूव, दिस शुड बी, सो दिस कैन बी रिमूव और दिस कैन बी डिक्रीज बाई टू प्रोसेस. एक तो या तो इनको कोई खा रहा है. ओके, सो दैट विल बी लाइक लाइसोजम विल ईटिंग ऑफ देम. सो ऑटोफेगी के द्वारा हो सकता है. सो इट कैन बी बाय हेल्प ऑफ ऑटोफेगी एंड अनदर समथिंग इज डिग्रेडिंग देम, समथिंग इज किलिंग देम और समथिंग इज रिमूविंग देम. ओके, सो दैट इज यूबिक्यूटिन पाथवे. सो यूबिक्यूटिन प्रोटीजम पाथवे. सो यूबिक्यूटिन क्या करेगा? यूबिक्यूटिन बेसिकली इनको टैग कर देगा. यूबिक्यूटिन विल टैग दिस प्रोटीन्स एंड हैंस प्रोटीजम विल देन डिस्ट्रॉय देम. सो उनको छोटा छोटा पार्ट में वो कर देगा. ठीक है, छोटे छोटे पार्ट में डिस्ट्रॉय कर देता. सो यूबिक्यूटिन प्रोटीजम पाथवे. सो दिस आर द टू मेथड और मैकेनिज्म. ये हो गया मैकेनिज्म ऑफ एट्रोपी. ठीक है,
ये एट्रोपी का मैकेनिज्म हो गया, टू मैकेनिज्म। देन ये तो साइज का घटिया, देन नंबर, नंबर भी घटते हैं। सो ओके, चार थे तो अगर चार नंबर सारे अब तीन सेल ही हो गए, सो नंबर भी घटता है एट्रोपी में। सो एट्रोपी इज बेसिकली बोथ साइज एंड नंबर। ओके, सो दिस इज वन क्वेश्चन हियर, साइज एंड नंबर। सो एट्रोपी साइज एंड नंबर दोनों होता है, और नंबर के लिए, नंबर घटने के लिए मैकेनिज्म क्या है? एपोप्टोसिस। ओके, सो दे कैन जस्ट आस्क यू क्वेश्चन अबाउट व्हाट इज द मैकेनिज्म ऑफ डिक्रीज ऑफ नंबर, नंबर ऑफ द सेल इन एट्रोपीज। ठीक है, तो बेसिकली दे कैन यू गिव यू ऑटोफेगी, द क्वेश्चन कैन बी, वन ऑप्शन कैन बी ऑटोफेगी, द अदर क्वेश्चन कैन बी ऑब्वियसली यूबीक्यूटिन प्रोटीजम पाथवे। ओके, एंड द अदर अदर ऑप्शन कैन बी एपोप्टोसिस, और अदर ऑप्शन कैन बी नेक्रोसिस। सो यू आर, यू नीड टू टिक द ऑप्शन, राइट ऑप्शन विल बी एप्टोसिस। ओके, सो ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है, साइज एंड नंबर कैसे डिक्रीज हो रहे हैं, बेसिकली स्पेसिफिकली भी आपको पूछ सकता है। ठीक है, नाउ दिस इज अनदर क्वेश्चन, दिस इज अ स्केलेटल मसल बायोप्सी। सो दिस इज अ स्केलेटल मसल बायोप्सी ऑफ राम बहादुर हु कैरीज हैवी लोड ऑन हिज शोल्डर। सो ये शोल्डर से लिया गया बायोप्सी है, शोल्डर में हैवी लोड कैरी करता है। सो ऑब्वियसली विद इसका हैवी लोड कैरी होने की वजह से देर इज सम कंप्रेशन ऑफ द नॉब्स हुआ होगा। सो बेसिकली दिस इज हिंटिंग अबाउट सम नॉब इंजुरी, एंड देन हैंस इस इज हिंटिंग अबाउट नॉब इंजुरी, मतलब नॉब कंप्रेसर हो गया उस टाइम, उस जगह का सेल थो यूज एंड डिसयूज में हो गया। ठीक है, डिसयूज ज़्यादा हो गया। सो बेसिकली दिस इज ऑल्सो हिंटिंग टुवर्ड्स यू, दिस क्लिनिकल सिनारियो इज ऑल्सो हिंटिंग टुवर्ड्स एट्रोपी। ठीक है, सो नाउ फिगर वाइज देखो, यहाँ पे फिगर दिया है, ये मसल और ये मसल देखो, ये मसल ग्रुप ऑफ, ये मसल देखो। सो दिस ऑल मसल्स हैव अंडरगोन एट्रोपी। सो यहाँ पे एट्रोपी हो गया, ग्रुप ऑफ मसल टुगेदर लाइंग, सो ये एट्रोपी हो गया, मास एट्रोपी हो रहा है यहाँ पे। सो एट्रोपी हो गया, सो बेसिकली दिस इज ऑल्सो, यू नाउ यू नो दैट देर इज एट्रोपी, मसल का एट्रोपी हुआ है बोल के आपको पता चल गया। नाउ सिंस यू नो अबाउट दिस की एट्रोपी, सो नाउ दिस इज सेइंग दैट कि ये विच फेनोमेनन बेस्ट डिस्क्राइब्स इट। सो नाउ हाइपोक्सिक इंजुरी, अब ये बेसिकली हाइपोक्सिक इंजरी लगा गया कि ऊपर है तो ऑब्वियसली हाइपोक्सिया हो गया, हाइपोक्सिया से मसल्स में एट्रोपी हो गया बोल के। सो बेसिकली यू कैन थिंक दैट वे, हाइपोक्सिक इंजरी। सो एंड रिप K1 एंड रिप K3 सिग्नलिंग, नाउ बड़े बड़े नाम यूज कर दिए गए, सो ऑब्वियसली यू कैन गेट कन्फ्यूज। सो वेरी सिंपल क्वेश्चन है, वेरी सिंपल क्वेश्चन इफ यू नो मैकेनिज्म ऑफ एट्रोपी। सो यर, सो सॉरी मैकेनिज्म ऑफ एट्रोपी, सो यर इट इज आस्किंग लाइसोसोमल ऑटोफेगी एंड इंक्रीज प्रोटोसोमल डिग्रेडेशन। या सो ये एट्रोपी का मैकेनिज्म है, सो ये मैकेनिज्म, सो द आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी डी, हाइपोक्सिक इंजरी। बेसिकली हाइपोक्सिक इंजरी और कुछ करा सकता है, सेलुलर इंजरी करा सकता है, इट कैन रिजल्ट, बट दिस इज एन एडप्टेशन। ओके, सेलुलर इंजरी अभी शुरू नहीं हुआ, ये सिर्फ एडप्टेशन है। रिप काइनेज, रिप K1 एंड रिप K3 सिग्नलिंग, सो ये हमने पढ़ा था। रिप ये बेसिकली आपका, ये कौन सा मैकेनिज्म हो रहा है यहाँ पे? सो ये नेक्रोप्टोसिस का मैकेनिज्म है। यस, दिस इज नेक्रोप्टोसिस का मैकेनिज्म। सो दिस इज मैकेनिज्म ऑफ नेक्रोप्टोसिस। So you have, we have discussed about necroptosis in our previous classes. I will discuss here also. I have just put some revision mein dala. Activation of GATA4 and NFAT. So activation of GATA4 and NFAT pathway. So ye pathway basically hypertrophy ka pathway hai, theek hai? Ye hypertrophy ka mechanism hai. ओके, सो बेसिकली दिस इज मैकेनिज्म फॉर हाइपरट्रॉपी, दिस इज मैकेनिज्म फॉर नेक्रोप्टोसिस, सो दिस इज मैकेनिज्म फॉर एट्रोपी। सो दिस क्वेश्चन बेसिकली इज प्रोवाइडिंग यू डिफरेंट मैकेनिज्म। ओके, सो बेसिकली यू, द आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी लाइसोसोमल ऑटोफेगी एंड इंक्रीज प्रोटोसोमल डिग्रेडेशन। सो दिस मायोसाइट सेलुलर एट्रोपी इज प्रेजेंट एज अ रिजल्ट ऑफ लाइसोसोमल ऑटोफेगी एंड इंक्रीज प्रोटोसोमल डिग्रेडेशन। सो दिस इज एन MCQ एंड विच कैन बी आस्क्ड एज अ in different way. Okay, so ये ऐसे भी पूछ सकते हैं, ये आपको सिंपल क्या हो रहा है, सिंपल दे कैन, द क्वेश्चन कैन बी सेट इन डिफरेंट वे ऑल्सो, दे कैन ऑल्सो एड विद वॉट प्रोसेस और विच एडाप्टेशन विल एक्सप्लेन दिस प्रोसेस। ओके, सो दे कैन जस्ट गिव यू हाइपरप्लेजिया, हाइपरट्रॉपी, हाइपरप्लेजिया, हाइपरट्रॉपी, मेटाप्लेजिया, एट्रोपी, विच फेनोमेन, सो दैट बिकम्स अ सिंपल क्वेश्चन। एंड दे कैन ऑल्सो, दे कैन आक्स इसके बाद का लेवल का क्वेश्चन कि आपको, चलो आपको ये तो पता है कि आप ये भी, आपको पहले ये सोचना है कि हाइपरट्रॉपी एट्रोपी कौन सा है, और फिर उसके हिसाब से मैकेनिज्म आपको दिखना है, तो ये मैकेनिज्म पूछ लिया। ठीक है, सो बेसिकली द क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड इन एनी वे, एनी टू फॉर्म्स का इस क्वेश्चन को दो तरीके से पूछे जा सकते हैं। सो नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, नाउ दिस इज अ स्लाइड,
So microscopic slide of 20-year-old female. So basically it's a 20-year-old female with enlarged breast in postpartum. So postpartum में breast enlargement है, यानी कि baby birth हुआ है. So basically here you can see here, so glands, ये जो lobules हैं, lobule, breast lobules हैं, these all are lobular enlargement. So breast का lobules, lot of lobules बड़े हुए हैं, ठीक है, lobules के number बढ़ा है. So यहाँ you can see the number of lobules have increased. Okay, the number of lobules have increased. So basically what is this, when number increases, तो क्या होता है, ये hyperplasia है. Okay, this is hyperplasia. And this type of hyperplasia in females, they are, ये hyperplasia कौन सा है, ये physiological hyperplasia, ठीक है, this is physiological hyperplasia. So there are number of lobules increase हुआ है, and hence the number of lobules increases. So ये जिस secretion दिख रहा है ना, ये secretion है, ठीक है, ये सब lobules के अंदर, दो ग्लैंड्स के अंदर ये सिक्रीशन है, तो द मिल्क का सिक्रीशन. ओके, सो दिस पोस्टमार्टम में ब्रेस्ट अगर बायोप्सी करोगे तो ऐसे सिक्रीशंस दिखेंगे, ठीक है. सो दिस ऑल आर द सिक्रीशंस. हाँ, सी यर अबव, यहाँ पे नॉर्मल भी दे रखा है, एंड यर दिस इज अ ब्रेस्ट बायोप्सी. सो ये देखो, ये लोब्यूल्स का नंबर, एंड ये नंबर हैव इंक्रीज. ओके, सो नंबर हैव इंक्रीज. सो दिस इज बेसिकली द आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी हाइपर प्लेजिया. ओके, सो दिस इज हाइपरप्लेजिया, एंड दिस इज बेसिकली फिजियोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया. ये फिजियोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया, पैथोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया नहीं है. ब्रेस्ट में ही पैथोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया भी हो सकता है, जैसे कि ओके, लेट्स फर्स्ट रीड दिस. सो फिजियोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया फ्रॉम एलिवेटेड इस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन लेवल ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. ओके, इस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्टेरोन, दे विल बाइंड टू द ब्रेस्ट एपिथेलियम, ब्रेस्ट एपिथेलियम एस्ट्रोजन हार्मोन रिसेप्टर टू कॉज स्पेसिफिक न्यूक्लियर. सो बेसिकली नाउ देखो, हाइपरप्लेजिया का मैकेनिज्म क्या है, हाइपरप्लेजिया का मैकेनिज्म. सो हाइपरप्लेजिया कराना है आपको, नंबर हाइपरप्लेजिया कराना है, मतलब व्हाट यू नीड टू डू, यू नीड टू इंक्रीज द प्रोटीन स्ट्रक्चर्स एंड ऑल. ओके, सो नाउ ये सब बढ़ाने के लिए व्हाट विल हैपन, देयर शुड बी mRNA का ट्रांसक्रिप्शन होगा, तभी तो प्रोटीन बनेगा. सो बेसिकली कॉज स्पेसिफिक न्यूक्लियर mRNA ट्रांसक्रिप्शन. सो दिस इज मैकेनिज्म ऑफ हाइपरप्लेजिया, ठीक है, mRNA ट्रांसक्रिप्शन. दिस रिजल्ट्स इन प्रोटीन ट्रांसलेशन दैट प्रोमोट सेलुलर प्रोलिफरेशन एंड गेन ऑफ द फंक्शन. ओके, सो बेसिकली दिस इज द मेथड और मैकेनिज्म ऑफ हाइपरप्लेजिया विच यू नीड टू नो. नाउ कमिंग टू द अनदर, सो ये भी ब्रेस्ट से ही है, देखो ब्रेस्ट से है, बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा फाइब्रोसिस हो गया. सो लॉट ऑफ फाइब्रोसिस, फाइब्रोटिक मटेरियल्स आर सीन, एंड दिस आर नॉट लॉब्यूल्स बट रहे था ट्यूबुलर इनलाज, लॉब्यूल्स है ही नहीं. ओके, सो दिस आर द ट्यूबुलर इनलाजमेंट. सो ट्यूबुलर इनलाजमेंट, सो फर्स्ट थिंग, ऐसे ट्यूबुल्स और फाइब्रोसिस दिख रहे हैं. सो दिस इज बेसिकली मेल ब्रेस्ट, ये मेल ब्रेस्ट है, एंड दिस इज बेसिकली, अगर ये ट्यूबुलर इनलाजमेंट दिख रहा है तो बेसिकली ये क्या है, गाइनेकोमास्टिया है, ठीक है, दिस इज गाइनेकोमास्टिया. सो इन दिस इज बेसिकली, ये पैथोलॉजिकल इनलार्जमेंट है, ठीक है, ये इस्ट्रोजन के इफेक्ट से हुआ है. सो मेल में हार्मोनल इफेक्ट की वजह से अगर इनलार्जमेंट हो रहा है, सो दिस इज पैथोलॉजिकल. ओके, गाइनेकोमास्टिया इज पैथोलॉजिकल, बट दिस इज ऑल्सो हाइपरप्लेजिया. सो दिस इज ऑल्सो हाइपरप्लेजिया, एंड दिस इज अ पैथोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया, एंड इट्स ऑकरिंग, ये इसको डक्टलर हाइपरप्लेजिया कहते हैं, कि डक्ट्स का हाइपरप्लेजिया हो रहा है, ठीक है ये. सो ड्रग्स का हाइपरप्लेजिया विथ इंक्रीज ऑफ एक्स्ट्रा सेलुलर मटेरियल्स. सो यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा सेलुलर मटेरियल्स का इंक्रीज हो रहा है. सो दिस इज बेसिकली मेल ब्रेस्ट जो पैथोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया दिखा रहा है, ठीक है, इस्ट्रोजन के इफेक्ट से. सो हाइपरप्लेजिया बेसिकली, नाउ बाय नाउ यू नो दैट देयर कैन बी फिजियोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया. ओके, सो फिजियोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया फिजियोलॉजिकल डिमांड की वजह से होता है, जैसे कि प्रेगनेंसी के टाइम में हाइपरप्लेजिया हो रहा है, इंडोमेट्रियम ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. ओके, सो नाउ, और हाइपरप्लेजिया ब्रेस्ट ड्यूरिंग प्यूबर्टी, बट नाउ नाउ डेज यूज ना, जो ये है इंडोमेट्रियम और प्रेगनेंसी के टाइम में, इट इज़ मोर ऑफ हाइपरट्रॉफी देन ऑफ हाइपरप्लेजिया, ठीक है, हाइपरट्रॉफी ज़्यादा हो रहा है हाइपरप्लेजिया से. सो कंपेंसेटरी ऑल्सो, देर इज इंक्रीज इन टिश्यू मास आफ्टर डैमेज और पार्सल रिसेक्शन. सो टिश्यू मास में डैमेज, जैसे कि रीजनरेशन ऑफ लीवर और किडनी आफ्टर पार्सल हेपेक्टोमी और नेफ्रेक्टोमी रेस्पेक्टिवली. सो दिस कंपेंसेटरी इज ऑल्सो फिजियोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया. ओके, नाउ पैथोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया बेसिकली कुछ इफेक्ट की वजह से, जैसे कि इंडोमेट्रियल हाइपरप्लेजिया रिजल्टिंग इन इस्ट्रोजन प्रोड्यूसिंग ट्यूमर्स. ओके, सो दिस आर द पैथोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया. सो पैथोलॉजिकल हाइपरप्लेजिया हो सकता है, ठीक. नाउ दिस इज अनदर फिगर, ये दूसरा क्वेश्चन. नाउ सो द क्रॉस ग्रॉस ऑफ द किडनी इज गिवन. सो दिस इज अ ग्रॉस ऑफ किडनी. ओके, सो यू ऑल्सो देख के भी लगा, ये मेडुला, एंड ये बेसिकली आपको नहीं भी बताए तो भी यू नीड टू नो, बिकॉज पैथोलॉजी में आप ग्रॉस भी देखते हो. तो दिस क्वेश्चन कैन बी टेस्टेड इन टू वेज. वन, द एग्जामिनर माइट
माइट बी टेस्टिंग यू रिगार्डिंग द ग्रॉस, कि आपको ग्रॉस के बारे में पता है कि नहीं है. सो बेसिकली सी, ये बहुत इस नॉर्मली बन रहा है सब कुछ. सो कॉर्टिकल एरिया, कॉर्टेक्स, मेडुला सब बन रहा है ना, साइनस एरिया. सो बेसिकली ये फैटी एरिया, साइनोसाइडल फैट ये प्रेजेंट है. सो बेसिकली दिस इज मोर और लेस एक्सप्लेनिंग यू ये किडनी ही है बोल के, ठीक है. सो द एग्जामिनर कैन टेस्ट यू कि ये आपको ग्रॉस नहीं देके भी ये फिगर सीधा इमेज में दे सकता है. तो यहाँ पे दिस इज अ ग्रॉस ऑफ अ किडनी एंड द पेशेंट इज इन्फेक्टेड विथ इन्फेक्टिव इंडोकार्डाइटिस. सो पेशेंट वॉज ऑफ इन्फेक्टिव इंडोकार्डाइटिस, उसका किडनी में कुछ खराबी हो गया एंड देन ही हैव बीन टेकन आउट. ओके, सो व्हाट फेनोमेनन विल बेस्ट डिस्क्राइब द लीजन. सो ये लीजन में बेस्ट फेनोमेनन, व्हाट फेनोमेनन विल डिस्क्राइब द लीजन. सी हियर, यहाँ पे आपका बना हुआ है, ठीक है. सो एक ये इन्फार्क्ट जैसा बना हुआ है, यहाँ पे इन्फार्क्ट दिख रहा है, ठीक है. यहाँ पे एक इन्फार्क्ट दिख रहा है एंड यहाँ पे भी कुछ दिख रहा है. सो बेसिकली दिस वेद से भी इन्फार्क्ट बना हुआ है. सो बेसिकली दिस गिव्स यू कि ये ऐसा इंड आर्टरीज और किडनी है, किडनी में कौन सा होगा, तो किडनी में बेसिकली यू कैन हैव कॉगुलेटिव नेक्रोसिस दिखेगा, ठीक है. सो द आंसर टू दिस क्वेश्चन शुड बी कॉगुलेटिव नेक्रोसिस. ओके, कॉगुलेटिव नेक्रोसिस. सो लोकलाइज एरिया ऑफ कॉगुलेटिव नेक्रोसिस को इन्फार्क्ट भी बोलते हैं एंड नॉर्मली वेद से इन्फार्क्ट. सो यहाँ पे एक वेद से पेल एरिया दिखा रहा है. सो ये मार्क कोई किया हुआ है. सो दिस इज वेद से पेल एरिया. सो दिस इज अ वेद से पेल एरिया, एज आई सेड दिस इज अ पेल एरिया. सो ये देखो और ये इधर के साइड के सब एरिया देखो, कंपेयर विद दिस. सो दिस इज मोर पेलर देन द रिमेनिंग एरिया. सो मार्क सेल पेल एरिया एंड देर इज एन ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ वेसल भी दिखाया हुआ है, ठीक है. एंड थ्रम्बो इम्बोलस दिखा हुआ है इन अ रीनल आर्टरी ब्रांच बीनीथ द लीजन. ओके, सो देयर ऑब्स्ट्रक्शन भी दिखाया गया है. सो देयर यू कैन सी दिस ऑब्स्ट्रक्शन, यू कैन सी हियर ऑब्स्ट्रक्शन भी दिखा गया है यहाँ पे. सो ये थ्रम्बो इम्बोलस भी दिखाया गया है यहाँ पे. सो बेसिकली दिस टू बोथ द फिगर कंबाइनिंग की वहाँ पे रेनल आर्टरी में थ्रम्बो इम्बोलस हो गया और उसके वजह से ब्लड सप्लाई हो कब हो गया, इस्केमिक इंजरी हो गई. एंड इस्केमिक इंजरी दैट व्हाट इट इज कॉजिंग कॉगुलेटिव नेक्रोसिस. ओके, सो नाउ बिकॉज अब ये क्यों थ्रम्बो इम्बोलिज्म हो गया, बिकॉज इन्फेक्टिव इंडोकार्डाइटिस है. तो इन्फेक्टिव इंडोकार्डाइटिस की वजह से इम्बोलिज्म हो गया. ओके, इम्बोलिज्म ऑफ द फ्रेगमेंट्स ऑफ वाल्वुलर वेजिटेशन के वजह से, वो वाल्वुलर वेजिटेशन आके वहाँ पे इम्बोलिज्म हो गए और इम्बोलिज्म की वजह से ये आपका दिस दैट इज थ्रम्बो इम्बोलिज्म एंड देन दैट इज कॉजिंग योर इन्फार्क्ट. ओके, सो बेसिकली इट हैज़ क्लिनिकली एक्सप्लेनेबल थिंग हो रहा है, इन्फेक्टिव इंडोकार्डाइटिस, इसीलिए दिया गया था. सो क्वेश्चन में एवरीथिंग इज एन इन्फॉर्मेटिव थिंग. ओके, सब इन्फॉर्मेटिव होते हैं. ट्राई टू ग्रैब दैट इन्फॉर्मेशन एंड जस्ट सॉल्व द क्वेश्चन. ओके, नाउ दिस इज अन दिस इज अ सेक्शन फ्रॉम एड्रिनल कॉर्टेक्स. अगेन एड्रिनल कॉर्टेक्स का सेक्शन है जिसमें माइक्रोस्कोपिक ऑपरेशन 36 ईयर ओल्ड मेन विद इन्फेक्टिव, दिस अगेन पेशेंट इज ऑफ इन्फेक्टिव इंडोकार्डाइटिस, द बेस्ट एक्सप्लेनेशन इज. सो ये तो सिंपल सा देखो, ये वेद सेप दिख रहा है, नेक्रोटिक एरिया दिख रहा है आपको. ओके, सो ये देखो नॉर्मल सेल्स, ये नेक्रोटिक एरिया, वेद सेप एरिया दिख रहा है. सो बेसिकली ये दिस इज अ वेद सेप इनफैक्ट एंड बेसिकली दिस इज स्ट्रेट फॉरवर्ड गिविंग यू आंसर दैट दिस इज अ कॉगुलेटिव नेक्रोसिस, ठीक है. बट द क्वेश्चन इज नॉट आस्किंग कि ये कौन सा नेक्रोसिस है, ठीक है. क्वेश्चन आपको नेक्रोसिस के बारे में नहीं पूछ रहा है. सो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, तो क्वेश्चन इज आस्किंग समथिंग डिफरेंट. सो ये क्या दिख रहा है, समथिंग डिफरेंट पूछ रहा है. सो क्वेश्चन एंड द क्वेश्चन इज ट्राइंग टू आस्क यू अबाउट द इंजाइम, उसका मैकेनिज्म. ओके, सो बेसिकली अब आपको कॉगुलेटिव नेक्रोसिस, लिक्विफेक्टिव नेक्रोसिस, इनका एग्जाम इसका मैकेनिज्म पता होना चाहिए कि कॉगुलेटिव नेक्रोसिस क्या होता है. कॉगुलेटिव नेक्रोसिस नॉर्मली इंड आर्टरीज या आपके कहते हैं कि जो सिंगल सप्लाइंग ऑर्गेन्स हैं उनको सप्लाई करते हुए अगर वो सब बंद हो जाता है तो इस्केमिक इंजरी की वजह से कॉगुलेटिव नेक्रोसिस हो जाता है. नाउ बेसिकली क्या होता है, तो कॉगुलेटिव नेक्रोसिस वो अपना स्ट्रक्चर मेंटेन करके रखता है. ओके, सो बिकॉज दिस स्ट्रक्चर इज मेंटेन. सो नाउ व्हेन दिस स्ट्रक्चर ऑफ द सेल्स आर मेंटेन, दो सेल्स न्यूक्लियस लॉस हो जाता है बट स्ट्रक्चर ऑफ द सेल्स आर मेंटेन. ओके, नाउ ये सेल्स आर कैसे मेंटेन करेगा, बेसिकली आपका एक तो विथ ब्लड सप्लाई कम्प्लीटली बंद हो गया वहाँ पे. सो ब्लड सप्लाई कम्प्लीटली बंद हो गया, सो यह माइक्रो ऑर्गेनिज्म, न्यूट्रोफिल्स एंड ऑल जो इन्फ्लामेटरी एक्शन है, दैट इन्फ्लामेटरी एक्शन कैनॉट टेक प्लेस एंड हैंस इंजाइम्स ऑल्सो कांट रीच ओवर देर. ओके, सो इंजाइम्स दे कांट रीच ओवर देर एंड ऑब्वियसली जो इंजाइम लोकली सेल से निकलते हैं दे आर डी नेचुरेटेड. ओके, देन दे आर डी नेचुरेटेड, दोज इंजाइम्स आर डी नेचुरेटेड. सो बेसिकली
देन हैंस यहाँ पे क्या हुआ, देर इज डी नेचुरेशन ऑफ स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स एंड एंजाइम्स. सो डी नेचुरेशन ऑफ स्ट्रक्चरल प्रोटीन एंड लिक्विफेक्टिव में क्या होता है, वहाँ पे स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स एंड एंजाइम्स पहुँच जाते हैं एंड दोज एंजाइम्स रेस्पॉन्सिबल फॉर एक्शन ओवर देयर एंड रिजल्ट इन टू द पस एंड ऑल. ओके, तो सेल को वहाँ पे डेड सेल को खाने लग जाते हैं, बट दिस डेड सेल इट मेंटेन द स्ट्रक्चर एटलीस्ट फॉर फ्यू डेज. ओके, आफ्टरवर्ड ऑब्वियसली द मैकेनिज्म विल स्टार्ट ओवर हियर ऑल्सो, बट एटलीस्ट फॉर फ्यू डेज दैट इज इज डी नेचुरेशन ऑफ स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स एंड एंजाइम्स एंड देन दैट इज डी नेचुरेशन इज रिजल्टिंग इन द मेंटेनेंस ऑफ स्ट्रक्चर एंड दिस वेज सेप. ओके, लिबरेशन ऑफ एंजाइम करेगा तो ये ऐसा नहीं होता. ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन बेसिकली केजीएस नेक्रोसिस है, यहाँ पे कोई ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन नहीं हो रहा है. ठीक है, एंड इम्यून रिएक्शन, सो दिस इज नॉट एन एग्जाम्पल ऑफ एन इम्यून रिएक्शन, कोई इम्यून सेल्स का फंक्शंस नहीं है यहाँ पे. सो द आंसर टू दिस इज अ कोगुलेटिव नेक्रोसिस, एंड कोगुलेटिव नेक्रोसिस का जो मैकेनिज्म है वो पूछा गया है, डी नेचुरेशन ऑफ स्ट्रक्चरल प्रोटीन एंड एंजाइम. ओके, सो दिस क्वेश्चन ऑल्सो कैन बी आस्क्ड कि सिंपली आपको कौन सा नेक्रोसिस है वो पूछ सकता है, या दे कैन ऑल्सो आस्क यू द मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस, कौन क्या क्या दिखता है इसमें. ठीक है, और दे कैन ऑल्सो आस्क यू अबाउट द मैकेनिज्म कि कौन से मैकेनिज्म से हो रहा है. ठीक है, सो या द पेल पिंक रीजन इन द एड्रेनल कॉर्टेक्स रिजल्ट फ्रॉम अ लॉस ऑफ न्यूक्लियस बट प्रिजर्व सेल आउटलाइन. सो सेल आउटलाइन यहाँ पे बचा हुआ, इट्स टिपिकल ऑफ अ कोगुलेटिव नेक्रोसिस एज कॉन्सिक्वेंस ऑफ टिश्यू हाइपोक्सिया एंड सेल डेथ. ठीक है, सो नाउ वेज शेप जो आपने बात की हमने, तो वेज शेप में बात कर रहे थे, या यू कैन ऑल्सो नो कि ये इनफैक्ट कहते हैं वेज शेप इनफैक्ट, एंड दिस वेज शेप इनफैक्ट कैन बी ऑब्वियसली वाइट इनफैक्ट एंड रेड इनफैक्ट हो सकता है. ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको आना होगा वाइट इनफैक्ट एंड रेड इनफैक्ट होता है. सो वाइट इनफैक्ट एंड रेड इनफैक्ट, सो दिस इज हेमोरेजिक होता है, इसीलिए रेड इनफैक्ट नेम इज also name is signifying, and white infarct obviously blood supply बंद हो गया, blood supply नहीं हुआ, यानी कि ischemic injury का classical example हो गया white infarct. ठीक है, so ये जो infarct है red infarct and white infarct जो कि blood के absence, so basically ये कहाँ पर, जहाँ पर blood supply बंद हो जाता है, यानी कि those solid organs which are supplied by a single artery. ठीक है, जो सिंगल आर्टरी से सप्लाइड होते हैं. ठीक है, सिंगल आर्टरी, सो सिंगल आर्टरी बेसिकली जैसे कैसे ऑर्गेन्स, सॉलिड ऑर्गेन्स. ओके, सॉलिड ऑर्गेन्स जैसे कि हार्ट हो गया, किडनी हो गया. ठीक है, सो हार्ट, किडनी एंड स्प्लीन आर बेसिकली मोस्ट इम्पॉर्टेंट एग्जांपल ऑफ दिस सॉलिड ऑर्गेन सप्लाइड बाय सिंगल आर्टरी, हार्ट, किडनी एंड स्प्लीन, सो दे गिव अ वाइट इनफार्क्ट. सो हेमरेजिक इनफार्क्ट मतलब हो गया कि आपका स्पॉन्जी, लिखना बंद कर दिया. सो हेमोरेजिक इनफैक्ट मतलब आपका हो गया हेमोरेजिक और बेसिकली रेड इनफैक्ट. सो रेड इनफैक्ट ये क्या देखेगा, स्पॉन्जी में. ओके, स्पॉन्जी ऑर्गेन्स, सो स्पॉन्जी ऑर्गेन्स बेसिकली लाइक लंग. ठीक है, सो स्पॉन्जी ऑर्गेन बेसिकली लाइक लंग, दोज विच हैव ड्यूल ब्लड सप्लाई. सो ड्यूल ब्लड सप्लाई लाइक अगेन लंग्स, इवन लीवर ऑल्सो हैव अ ड्यूल ब्लड सप्लाई. ओके, सो एंड रिमेंबर लीवर इन हाइपोवोलेमिक शॉक, लीवर अगर हाइपोवोलेमिक शॉक होता है, हाइपोवोलेमिक शॉक, लीवर इन हाइपोवोलेमिक शॉक विल शो वाइट इनफैक्ट. ओके, इट विल शो वाइट इनफैक्ट लीवर, बट वैसे ड्यूल सप्लाई लंग, लीवर अगर होता है तो ड्यूल सप्लाई है तो ये क्या करेगा, रेड इनफार्क्ट दिखाएगा, बट लीवर इन हाइपोवोलेमिक शॉक विल सो वाइट इनफार्क्ट. ओके, सो आपको अगर लीवर हाइपोवोलेमिक शॉक का वहाँ पे रेफरेंस दे दिया है, देन जस्ट डोंट सी कि ये तो ड्यूल सप्लाई है तो ऑब्वियसली इसमें तो वाइट इनफार्क्ट रेड इनफार्क्ट होगा, सो देयर विल बी वाइट इनफार्क्ट इन दैट केस. ओके, देन ऑब्वियसली इंटेस्टाइन हैव कोलेटरल ब्लड सप्लाई, सो इंटेस्टाइन कोलेटरल ब्लड सप्लाई है. ठीक है, सो इंटेस्टाइन हो गया जहाँ पे कोलेटरल ब्लड सप्लाई होता है, एंड देन टॉर्सन ऑफ टेस्टिस इज अनदर एग्जांपल. ठीक है, सो टॉर्सन ऑफ टेस्टिस इज अनदर एग्जांपल, एंड टॉर्सन ऑफ ओवरीज इज ऑल्सो, सो टेस्टिस एंड ओवरीज एक साथ लिख देते हैं. So these are the some of the example of hemorrhagic red infarct. So when you talk about infarct, you need to know about this also. ठीक है,
ये अगेन सिर्फ सेल आउटलाइन प्रिजर्व होता है, फॉर्म टेक्सचर होता है, एज स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स एंड एंजाइम्स आर ऑल्सो डीनेचुरेटेड। सो ये भी हैंस प्रोटोलाइसिस इज ब्लॉक्ड। ओके, स्ट्रक्चर प्रोटीन्स एंड एंजाइम भी डीनेचुरेटेड हो जाते हैं। इसनोफिलिक एन्यूक्लेटेड सेल्स दिखेंगे इसमें, ठीक है। द सेल्स आर इसनोफिलिक एंड एन्यूक्लेटेड, ये मॉर्फोलॉजी है, ठीक है। नाउ दिस इज अनदर एग्जाम्पल विच इज सेइंग दैट 64-year-old मेल हैड एन इंक्रीज डिस्निया फॉर 12 months। ऑन एग्जामिनेशन इज ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है, हार्ट कैथेटराइजेशन रिलीवेल्स एलिवेटेड राइट साइड प्रेशर विद अ राइट एट्रियल प्रेशर ऑफ 12 mmHg एंड अ पल्मोनरी कैपिलरी वेज प्रेशर ऑफ 28 mmHg। द कार्डियक आउटपुट इज 3.4 liter per minute। द बेस्ट एक्सप्लेनेशन फॉर दिस इज, सो यहाँ पे क्या हो रखा है, हाइपरटेंशन बढ़ा हुआ है, राइट आर्टरी प्रेशर भी बढ़ा हुआ है, पल्मोनरी आर्टरी वेज प्रेशर हैज ऑल्सो बीन इंक्रीज। सो दिस ऑल प्रेशर हैव व्हाट दे हैव मेड, दे हैव मेड रिजल्टेड इन टू द हाइपरट्रॉफी। सो दोनों साइड का हाइपरट्रॉफी हो रखा है, ठीक है, वेंट्रिकुलर सो हाइपरट्रॉफी। सो बेसिकली दिस और मस्कुलर मसल में देखते हैं तो मसल आर बेसिकली दे आर दो सेल विच कैनॉट अंडरगो डिविजन्स, डिविजन नहीं हो सकते हैं। मसल स्केलेटल मसल्स, कार्डियक मसल, ये क्या है, ये कार्ड, ये दिस ऑल आर परमानेंट सेल्स, परमानेंट सेल्स में आते हैं, ठीक है। लाइबल सेल्स, स्टेबल सेल्स एंड परमानेंट सेल्स, थ्री टाइप्स ऑफ सेल्स आपको ये भी याद करना है, ठीक है। लाइबल सेल्स होते हैं, स्टेबल सेल होते हैं, परमानेंट सेल्स। सो दिस आर लाइक परमानेंट सेल। सो बेसिकली ये सेल्स ज़्यादातर क्या, सिर्फ दे कैन रिजल्ट इन टू हाइपरट्रॉफी। ओके, अपना थोड़ा साइज बढ़ा सकते हैं, नंबर नहीं बढ़ा सकते। सो बेसिकली द आंसर टू दिस विल बी हाइपरट्रॉफी। ओके, नाउ अगेन इफ यू कैन द सी की सेम, दैट इज दिस द सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन। ओके, सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन हियर, व्हाट यू सी, और ये पे बस स्लाइड दे दिया, वो ग्रॉस दे दिया एंड दिस इज स्लाइड। सो हियर यू कैन सी बेसिकली द वेंट्रिकुलर मायोकार्डियम ऑफ 64-year-old पेशेंट विथ कंजेस्टिव हार्ट फेलियर इज सोन। सो ये वेंट्रिकुलर मायोकार्डियम है। ओके, मायोकार्डियल सेल्स दिख रहे हैं यहाँ पे। देर आर क्रैकल्स रेल्स इन बोथ लॉन्ग्स एंड बायलैटरल पेरिडिलेडिमा एंड इन लार्ज लीवर स्पेन, व्हाट एक्सप्लेन इट द बेस्ट। ओके, सो ये बेसिकली हार्ट फेलियर का डिफाइन दे रहा है आपको, और ये ऑब्वियसली दैट मीन्स योर हार्ट हैव इन लार्ज हाइपरट्रॉफी हो रखा है इस केस में। ओके, देर इज पल्मोनरी एडिमा एंड ऑल, सो दिस बेसिकली रिजल्ट इन टू द हाइपरट्रॉफी ऑफ द हार्ट। सो हाइपरट्रॉफी, सो यहाँ पे भी हाइपरट्रॉफी इज द बेस्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन। ओके, नाउ बेसिकली यहाँ पे क्या हो रखा है, ये देखो जो मसल्स हैं, ये मसल्स में इन ये दे हैव हाइपरट्रॉफी एंड सी द न्यूक्लियस, न्यूक्लियस हैव इनलार्ज्ड। ओके, ये इन एकदम इनलार्ज हो गए, बड़े बड़े न्यूक्लियस हो गए, ऑल द न्यूक्लियस हैव बीन इनलार्ज्ड। ओके, दिस ऑल ये नॉर्मल है। ओके, सो दिस ऑल न्यूक्लियस हैव इनलार्ज्ड इन दिस, सो न्यूक्लियस इनलार्जमेंट ऑब्वियसली रिजल्टिंग इन टू हाइपरट्रॉफी ऑफ द सेल। सो बेसिकली मायोसाइट हाइपरसाइट्रॉफी इज रिफ्लेक्टेड बाय द इनलार्ज बॉक्सी एंड हाइपरक्रोमेटिक न्यूक्लियाई विथ मार्क्ड एक्सपेंडेड साइटोप्लाज्म। ओके, सो दिस इज मायोसाइट हाइपरट्रॉफी, यू कैन सी। सो ये भी हाइपरट्रॉफी का एग्जाम्पल दे रहा है। नाउ दिस अनदर क्वेश्चन, अब ये भी एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है, ठीक है। यू नीड नॉट थिंक लॉट ऑफ थिंग अराकांड, ये सिर्फ आपको एक्सप्लेन करने के लिए दिया गया है, आपको दिखाने के लिए। सो ये 68-year-old मेल हैड अ गैस्ट्रो एसोफिजियल रिफ्लक्स डिजीज। सो ही हैड अ गैस्ट्रो एसोफिजियल रिफ्लक्स डिजीज एंड ही सफर्स, सो क्या होता है, मैसिव स्ट्रोक एंड एक्सपायर हो जाता है। सो इज कॉज ऑफ डेथ इज मैसिव स्ट्रोक एंड ही हैड अ गैस्ट्रो एसोफिजियल डिजीज विच ही वॉज अंडर ट्रीटमेंट। ओके, द इसोफेगस एट ऑटोप्सी इज सोन इन द इमेज। सो दिस इज एन इसोफेगस विच इज सोन एज ऑटोप्सी। सो देखो यहाँ पे ये रूजेस है, सो ये इसोफेजियल गैस्ट्रिक जंक्शन जैसा दिख रहा है। ओके, एंड सो यर यहाँ पे भी छोटे छोटे रूजेस बन गए हैं। ओके, यार रूजेस बन गए हैं। ओके, सो म्यूकसल लेयर्स यहाँ पे रूएस बना रहे हैं। सो नाउ द हिस्टोलॉजिकल फाइंडिंग विल बी, सो यहाँ पे अगर इसोफेगस से बायोप्सी ले लिया तो इसका हिस्टोलॉजिकल फाइंडिंग विल बी। सो बेसिकली नाउ फर्स्ट यू शुड नो कि ये कौन क्या चीज़ है हो रहा है, ठीक है। सो गैस्ट्रो इसोफिजियल रिफ्लक्स का आपको, यू हैव गिवन द हिस्ट्री ऑफ गैस्ट्रो इसोफिजियल रिफ्लक्स डिजीज। सो ऑब्वियसली दैट मीन्स द एसिड इज कमिंग अगेन एंड अगेन एंड अगेन अगेन ऑन द इसोफेगस। ओके, सो एंड इन द ग्रॉस यू कैन ऑल्सो सी देर आर सम रूजेज फॉर्म। ओके, यहाँ पे ऊपर देखो, ऊपर एकदम कैसा है, एंड सी हियर द डिफरेंस। ओके, दस रूजेस दिख रहे हैं। ओके, एंड सी हियर यार ऑल्सो यू आर सींग, यहाँ तो बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं, ठीक है, यहाँ से बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं। सो दिस इज एन इसोफेगस इसोफिगल एरिया। ओके, सो नाउ यहाँ पे क्या हो रहा है, सो ये रोजेस दिख रहे हैं यहाँ से, अगर आप यू आर टेकिंग बायोप्सी।
okay, biopsy, then what will you get? So now just don't think ki esophagus ke epithelium ke bare mein puch raha hai mujhe. So this is basically they are trying to ask you the pathological change jo ho chuka hai because of this acid reflux, acid reflux ke wajah se. So here you can see the esophagus, which is normally squamous epithelium se bana hota hai, that esophagus has now showing here ruwaise dikha rahe hai. ओके सो इंटेस्टाइन टाइप के ग्रॉस दिखा रहा है, इंटेस्टाइन टाइप का ग्रॉस दिखा रहा है. ओके सो बेसिकली स्क्वामस एपिथेलियम, स्ट्रेटिफाइड स्क्वामस एपिथेलियम, इंटेस्टाइन लाइक एपिथेलियम, अनक्यूबॉइडल सेल्स. सो यहाँ पे कौन सा दिखेगा, बेसिकली इट विल बी योर, यू विल सी इंटेस्टाइन लाइक एपिथेलियम. द बेस्ट ऑप्शन योर विल बी इंटेस्टाइन लाइक एपिथेलियम. सो क्योंकि इंटेस्टाइन लाइक सेल्स आ गए हैं. सो बेसिकली दिस इज ट्राइंग टू चीट यू बाई गेइंग द इसोफेगस बोल के, है ना. तो ये क्या है, ये क्लासिकल एग्जाम्पल है मेटाप्लेजिया का, है ना, मेटाप्लेजिया. सो क्लासिकल एग्जाम्पल ऑफ मेटाप्लेजिया वेयर स्क्वामस सेल इज कन्वर्टेड इन टू ग्लैंडुलर सेल. सो स्क्वामस एपिथेलियम इज कन्वर्टिंग इन टू द ग्लैंडुलर एपिथेलियल सेल्स और इंटेस्टाइनल लाइक एपिथेलियल सेल्स. ओके सो दिस इज बेसिकली इंटेस्टाइनल मेटाप्लेजिया. सो यू ऑल्सो कॉल इट इंटेस्टाइनल मेटाप्लेजिया और यू कैन ऑल्सो से ग्लैंडुलर मेटाप्लेजिया. ठीक है, सो इंटेस्टाइनल मेटाप्लेजिया और ग्लैंडुलर मेटाप्लेजिया. सो इट कैन बी एनी वन ऑफ दिस, कैन बी सीन इन योर ऑप्शन. सो दिस इज बेसिकली द क्वेश्चन रिगार्डिंग मेटाप्लेजिया, है ना. और बेसिकली आपको ग्रॉस दे दिया गया, हिस्टोलॉजिकल फाइंडिंग पूछ रहे हैं, है ना. इंटेस्टाइनल लाइक एपिथेलियम दिखेगा, ग्लोबलेट सेल्स दिख सकते हैं, ग्लोबलेट सेल दिख सकते हैं. सो यू कैन सी गॉबलेट सेल्स दिख सकते हैं. ओके इंटेस्टाइनल सेल्स दिख सकते हैं, कोलुमनर एपिथेलियल सेल्स दिखेगा. सो बेसिकली दिस इज क्लासिकल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मेटाप्लेजिया. सो मेटाप्लेजिया बेसिकली, मेटाप्लेजिया का मतलब हो गया कि वन फॉर्म ऑफ एपिथेलियम इज ट्रांसफॉर्मिंग इन टू द अदर फॉर्म. एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफॉर्म हो रहा है, दैट इज बेसिकली मेटाप्लेजिया. सो बेसिकली ये क्या हो सकता है, अ चेंज इन द स्ट्रेस इन द ऑर्गन लीड्स टू द चेंज इन द सेल टाइप, दैट इज मेटाप्लेजिया. मोस्ट कॉमन इन्वॉल्व चेंज ऑफ वन टाइम ऑफ सर्फेस एपिथेलियम, दैट इज स्क्वामस, कॉलुमनर या यूरोथेलियल, टू अनदर मेटाप्लास्टिक सेल्स, जो कि ज़्यादा अच्छी तरह से ये हैंडल कर सकता है सिचुएशन. लाइक वेन देर इज जी आर डी, सो इसोफेगस के अंदर गैस, सॉरी इसोफेगस के अंदर एसिड जा रहा है. सो वेन नाउ द एसिड को अच्छी तरह से हैंडल कर सकता है कौन, कॉलुमनर म्यूकोसा और गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल म्यूकोसा कैन हैंडल दो, हैंस दो सेल आर कन्वर्टेड इन टू द इंटेस्टाइनल मेटाप्लेजिया. सो इंटेस्टाइनल सेल्स में कन्वर्ट हो जाते हैं. नाउ हाउ दोज आर सेल्स आर कन्वर्टेड, सो बेसिकली दिस इज सो सिंपल थिंग कि जो सेल्स होते हैं इंटेस्टाइनल मेटाप्लेजिया का, वो क्या होता है, कैसे कन्वर्ट होते हैं, तो रीप्रोग्रामिंग ऑफ द स्टीम सेल्स. ओके दैर इज रीप्रोग्राम. सो इसका मैकेनिज्म क्या है, रीप्रोग्रामिंग ऑफ स्टीम सेल्स, स्टीम सेल्स का रीप्रोग्रामिंग होता है. ठीक है, रीप्रोग्रामिंग ऑफ स्टीम सेल्स. सो क्या होता है कि हमारे अंदर योर ओसोफेगस हैव ऑल्सो सेल्स, स्टीम सेल्स, आपके अंदर स्टीम सेल्स आर प्रेजेंट विच हैव प्रोग्राम विद इन दैम सेल्फ, विच आर प्रोग्राम टू फॉर्म कॉलुमनर सेल्स ऑल्सो. ओके इन ईसोफेगस भी होता है, हर जगह ये स्टीम सेल्स प्रेजेंट होते हैं. नाउ बट वहाँ पे इसोफेगस में स्क्वामस सेल्स प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि स्क्वामस सेल्स इज मोर नीड अकॉर्डिंग टू नीड, वहाँ पे स्क्वामस सेल्स का ज़्यादा ज़रूरत है, इसीलिए स्क्वामस सेल्स आर फॉर्म इन दैट प्लेस. नाउ बेसिकली बट वेन एवर देर इज बार बार स्ट्रेस आ रहा है, बार बार स्ट्रेस आ रहा है, देन वॉट हैपन्स, दिस री देर विल बी रीप्रोग्रामिंग ऑफ दिस स्टीम सेल्स, स्टीम सेल विल अंडरगो रीप्रोग्रामिंग, एंड दैट रीप्रोग्रामिंग बेसिकली विल रिजल्ट इन टू वट विल यू कॉल इट your metaplasia. Okay, so that will result into the metaplasia. ठीक है, so basically esophagus में columnar cell का जो प्रोगनी होता है, प्रोगनी कराने वाला जो स्टीम सेल्स होता है, that are inactive. बट बिकॉज ऑफ दिस बार बार एसिड की वजह से ये अब एक्टिव हो गया. ठीक है, एंड दिस एक्टिविटी विल रिजल्ट इन टू फॉर्मेशन ऑफ कॉलुमनर सेल्स और इंटेस्टाइनल सेल्स, टाइप्स ऑफ सेल्स इन इसोफेगस. ओके नाउ सो दिस इज बेसिकली आस्किंग अबाउट मेटाप्लेजिया. मेटाप्लेजिया के बारे में आप और जान कर सकते हो कि मेटाप्लेजिया इट कैन बी जिस फॉर्म में ट्रांसफर हो रहा है. सपोज यहाँ पे
कॉलमनर सेल्स यार, ईकॉमर्स सेल्स आर ट्रांसफॉर्मिंग इनटू द कॉलमनर सेल्स, ओके। सो जिस फॉर्म में ट्रांसफर हुआ है यू कॉल नेम वो सी से देते हो, ठीक है। सो दिस इज कॉलमनर मेटाप्लेजिया और ग्लैंडुलर मेटाप्लेजिया और इंटेस्टाइनल मेटाप्लेजिया, इसीलिए कहते हैं, ठीक है। सो इफ योर कॉलमनर सेल्स आर ट्रांसफॉर्मिंग इनटू ईकॉमर्स देन यू कॉल इट ईकॉमर्स मेटाप्लेजिया, ओके, यू कॉल इट ईकॉमर्स मेटाप्लेजिया। देन समटाइम ट्रांजिशनल सेल्स भी ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। सो कभी क्या होता है, जैसे कि देयर यू कैन सी सम बोनी ग्रोथ इन द टिश्यू ट्रोमा एंड दैट टिश्यू ट्रोमा विल रिजल्ट इन टू द बोनी ग्रोथ, दैट रिजल्ट विल इन द बोनी ग्रोथ एंड दिस बोनी ग्रोथ इज नॉन एज ऑसियस मेटाप्लेजिया, ओके, दिस इज नॉन एज ऑसियस मेटाप्लेजिया, ठीक है, दिस इज नॉन एज ऑसियस मेटाप्लेजिया। नाउ वन मोर थिंग, इंपॉर्टेंट थिंग विच यू नीड टू नो अबाउट मेटाप्लेजिया इज रिवर्सिबल। यस, अगर ये स्ट्रिंग आता ही रहेगा तो ये प्री मैलिग्नेंट भी हो सकता है, यानी कि मैलिग्नेंसी में ट्रांसफॉर्म भी हो सकता है, बट इट इज मोर रिवर्सिबल है, ये रिवर्सिबल होता है, ठीक है। सो मेटाप्लेजिया इज कम्प्लीटली रिवर्सिबल इफ यू स्ट्रेस को हटा दोगे। सो योर अगेन योर ओसोफिगल, सॉरी, जैसे बैरेट इसोफिगस में इसोफिगल सेल विल अगेन कन्वर्ट बैक इन टू वट इज कॉल योर स्कॉमस सेल्स, ओके, ठीक से फिर से स्कॉमस सेल में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है, ऑसियस मेटाप्लेजिया। अब ऑसियस मेटाप्लेजिया की जब बात करेंगे, ऑसियस मेटाप्लेजिया इज ऑल्सो नॉन मैलिग्नेंट कंडीशन। सो सपोज दिस इज योर बोन, दिस इज योर मसल, तो यहाँ पे जैसे सपोज मसल है, यहाँ पे ट्रॉमा हो गया, कुछ ट्रॉमा हो गया, तो यहाँ पे क्या होगा, ये ऑसिफिकेशन कर लेगा, ठीक है, ये मेसेनकाइमल ऑसिफिकेशन कर लेगा। सो बेसिकली दिस, एंड सो दिस इज नॉट एसोसिएटेड विद ट्यूमर, रिमेंबर, यू कैन बी गिवन अ रेडियोलॉजिकल। अब इसको अगर रेडियोलॉजिकल दिखा देंगे तो ये बोन दिखाएगा, ये भी बोन दिखाएगा, ओके, एंड देन यू कैन जस्ट डायग्नोसिस, आपको पूछ लिया कि क्या हो रहा है ना, और आपको पूछ लेगा डायग्नोसिस। सो बेसिकली ऑस्टियस मेटाप्लेजिया कैन बी वन ऑप्शन, सो बेस एंड दे कैन ऑल्सो गिव नाउ ऑस्टियोसार्कोमा कैन बी अनदर ऑप्शन। सो प्लीज डोंट ऑस्टियोसार्कोमा मत टिक करना, ओके, ऑस्टियोसार्कोमा विल बी दिस कंटिन्यूस होगा, ठीक है, ऑस्टियोसार्कोमा इसके साथ कंटिन्यूस होगा, इस बोन के साथ कंटिन्यूस होगा, ऑस्टियस मेटाप्लेजिया में ये बोन अलग रहता है, ठीक है। सो ऑस्टियोसार्कोमा ऑप्शन क्लिक मत करना। सो दिस कैन बी अनदर क्वेश्चन रिलेटेड टू ऑस्टियस मेटाप्लेजिया, ऑस्टियस मेटाप्लेजिया के रिलेटेड, ऑस्टियस मेटाप्लेजिया से रिलेटेड हमने थ्योरी, जब हमारा थ्योरी कर रहे थे, सो आई हैव नॉट पुट दिस क्वेश्चन। सो हम अभी तो हमें कल का भी क्लास है, सो विल पुट द, आज तो वो क्वेश्चन नहीं है। सो एक विटामिन ए डिफिशेंसी कैन ऑल्सो रिजल्ट इन टू मेटाप्लेजिया, ठीक है, जैसे कि आपका आँख, योर आईज कंजक्टिवा आर बेड बाय सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम, नाउ दोज सिंपल स्क्वामस एपिथेलियम दे, इफ देर इज डेफिशिएंसी ऑफ विटामिन ए डेफिशिएंसी, देन ऑब्वियसली विटामिन ए डेफिशिएंसी विल रिजल्ट इन टू ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ दैट एपिथेलियम टू स्ट्रेटिफाइड स्क्वामस एपिथेलियम, ओके, वी कॉल इट केराटोमेलेसिया। सो यू कैन बी आस्क्ड रिगार्डिंग केराटोमेलेसिया भी, सो केराटोमेलेसिया इज ऑल्सो एन इंपॉर्टेंट टॉपिक वेन यू टॉक अबाउट मेटाप्लेजिया, ठीक है। नाउ अगेन दिस इज अनदर क्वेश्चन, सो यहाँ पे क्या दिख रहा है, द कॉज ऑफ एडप्टेशन इज इन द गिवन इन द पिक्चर इज, सो ये जो गिवन पिक्चर में अडप्टेशन का कॉज क्या है, सो कॉज DNA, लिपिड, mRNA, वाटर। सो वॉट इज हैपनिंग इन दिस, सो ये हार्ट मसल है, देर इज हाइपरट्रॉफी हो रहा है, देखो ये हाइपरट्रॉफी ऑफ मसल हो रहा है। सो हाइपरट्रॉफी का होने के लिए क्या, व्हाट डू यू नीड, सो हाइपरट्रॉफी होने के लिए यू नीड टू इंक्रीज द साइटोस्केलेटन और प्रोटीन्स और ये सब बढ़ना पड़ेगा हाइपरट्रॉफी के लिए भी। सो बेसिकली व्हाट विल बी द मैकेनिज्म नाउ, सो द मैकेनिज्म फॉर हाइपरट्रॉफी विल बी ऑब्वियसली व्हाट एवर द प्रोसेस कम्स, व्हाट एवर द पाथवे यू फॉलो, व्हाट एवर द पाथवे, देर मे बी डिफरेंट पाथवे हो सकते हैं, ठीक है, डिफरेंट पाथवे, PI3K पाथवे हो सकता है, AKT पाथवे हो सकता है, या जी कॉपल रिसेप्टर पाथवे हो सकता है, ओके, सो बट लाइक PI3K PI3 पाथवे को अप रेगुलेट करते हैं इसमें, ओके, एडप्टेशन में हाइपरट्रॉफी हो रहा है तो दैट पाथवे इज अप रेगुलेटेड, एंड जी कॉपल रिसेप्टर पाथवे इज डाउन रेगुलेटेड। सो बेसिकली ऑल दोज व्हाट एवर द पाथवे यू फॉलो, बट फाइनली जो इसमें बनना है वो हाइपरट्रॉफी, प्रोटीन एंड डिफरेंट स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स, उनके वजह से हो रहा है, एंड दैट इज बेसिकली फॉर्म बाय mRNA। सो ओके, द आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी mRNA, ओके। नाउ डोंट गिव ट्रिक वाटर की, यहाँ पानी के वजह से, बिकॉज
हाइपरट्रॉफी हो गया, इनिशियल इंजरी हो गया, एंड इनिशियल इंजरी इज रिजल्ट बिकॉज ऑफ द हाइपरट्रॉफी, सेल्स के अंदर पानी चला गया. सो डोंट पुट वाटर एट द ऑप्शन, ओके, हाइड्रोपिक चेंजेस मत लिखना. सो द आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी बेसिकली mRNA. नाउ दिस इज बेसिकली गिविंग यू सम हाइपरट्रॉफी का मैकेनिज्म इन हार्ट, बेसिकली इन हार्ट में. सो बेसिकली वॉट एवर द कॉज में भी, ओके, सो लाइक सपोज ग्रोथ फैक्टर्स, मैकेनिकल स्ट्रेच, वहाँ पे इंक्रीज वर्कलोड हो गया, या मैकेनिकल सेंसर्स, दे विल ब्रिंग अबाउट चेंज इन दिस रिसेप्टर्स, ओके, इन दिस रिसेप्टर्स में चेंज लाएंगे, एंड दे इट विल रिजल्ट इन टू सिग्नल ट्रांसडक्शन पाथवे, ओके, जैसा इसे जी कपल पाथवे और वॉट यू कॉल इट PIP3 के पाथवे, इन सबको सिग्नल मिल जाएगा, एंड दैट दे विल रिलीज ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर, ओके, GATA4, NFAT और MEF1, ओके, सो दे विल रिलीज दिस ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर, एंड दिस ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर विल रिजल्ट इन टू सी दर इज इंक्रीज सिंथेसिस ऑफ कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन. अब ये करने के लिए क्या करना है, जैसे mRNA चाहिएगा ना, mRNA ट्रांसक्रिप्शन तो चाहिएगा, दैट विल रिजल्ट इन टू ट्रांसलेशन. सो बेसिकली mRNA, ओके, सो दैट क्वेश्चन इज बेसिकली आस्किंग इंडक्शन ऑफ एम्ब्रियोनिक एंड ऑब्वियसली एम्ब्रियोनिक फिटल जीन्स, दे वर्क बेटर देन द एडल्ट वन, और इसीलिए दे एम्ब्रियोनिक स्टेज के सेल्स को एक्टिवेट कर देता है, जैसे कि कार्डियक अल्फाक्टिन इन ANF, एट्रियल नेट्रियोटिक फैक्टर, सो इन सबको इंक्रीज कर देता है, ठीक है, एंड देर विल बी ऑल्सो मोर प्रोडक्शन ऑफ ग्रोथ फैक्टर, एंड दैट ग्रोथ फैक्टर अगेन विल रिजल्ट इन टू रिवर्स मैकेनिज्म से, फिर अगेन इस सेल को एक्टिवेट करेगा, एंड दिस प्रोसेस विल गो ऑन, ओके, सो दिस मैकेनिज्म ऑफ हाइपरट्रॉफी इन हार्ट, ओके, सो यू नीड टू नो अबाउट दिस दिस थिंग ऑल्सो, दिस मैकेनिज्म. सो आपको मैकेनिज्म भी पूछ सकता है. इन प्रीवियस क्वेश्चन आई हैव यूज सेम, ये दो ऑप्शन यूज किए थे, GATA4 एंड NFAT ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर के एक्टिवेशन की वजह से. सो दिस यू कैन अभी आस्क क्वेश्चन, दिस प्रीवियस क्वेश्चन में जब मैंने वी हैव टॉक्ड अबाउट दिस सेम मैकेनिज्म, ओके, सो दिस मैकेनिज्म ऑफ हाइपरट्रॉफी इन केस ऑफ पेशेंट, सॉरी, हाइपरट्रॉफी इन ऑफ हार्ट, इन द हाइपरट्रॉफी ऑफ हार्ट, ओके, मैकेनिज्म ऑफ हाइपरट्रॉफी ऑफ हार्ट, सॉरी. नाउ दिस अगेन दिस एन इन अनदर इमेज. सो ये देखो नॉर्मल मायोकार्डियम दिखा रखा है, एंड ये बेसिकली देखो ये न्यूक्लियस बहुत हाई हैवी है, ये बढ़ गया. सो दिस मसल्स हैव इंक्रीज हाइपरट्रॉफी ऑफ द मसल्स, ओके, सो दिस कैन बी ऑल्सो आस्क्ड इन एग्जाम कि व्हाट विच ऑफ द मैकेनिज्म और विच व्हाट इज द मैकेनिज्म ऑफ दिस और व्हाट इज द कौन सा एडप्टेशन है यहाँ पे, ठीक है, एडप्टेशन कौन सा हो रहा है. सो मैकेनिज्म एडप्टेशन हाइपरट्रॉफी हो रहा है, मैकेनिज्म दे कैन आस्क यू द मैकेनिज्म ऑफ दिस फेनोमेनन और प्रोसेस, ठीक है, और दे कैन सिंपली आस्क यू चेंजेस, जो हिस्टोलॉजिकल चेंजेस क्या क्या हो रहा है. सो हाइपरट्रॉफिक कार्डियक मायोटोपी मायोसाइट्स हैव मोर साइटोप्लाज्म एंड लार्जर न्यूक्लियस देन नॉर्मल सेल, ऑल्दो द इलुसिडेशन ऑफ सेलुलर एंड मॉलिकुलर मैकेनिज्म अंडरलाइंग द हाइपरट्रॉफिक, सो कुछ भी हो, ओके, मैकेनिज्म कुछ भी हो, बट द फाइनल स्टेप इंक्लूड्स इंक्रीज इन mRNA एंड RNA, ठीक है, फाइनल स्टेप यही है. तो ये तो इसीलिए हमारा उस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, mRNA, ओके. नाउ दिस इज अनदर क्वेश्चन, यहाँ पे क्या, द माइक्रोस्कोपिक अपेरेंस ऑफ अ सेकेंड ट्राइमेस्टर फीटल थाइमस, ओके, सो सेकेंड ट्राइमेस्टर, जो सेकेंड ट्राइमेस्टर में है बच्चा, उसका फीटल थाइमस का ये लिया गया है माइक्रोस्कोपिक, सो फीटल थाइमस. नाउ बेसिकली दिस विच फेनोमेनन बेस्ट डिस्क्राइब इट, सो यहाँ पे कौन सा फेनोमेनन डिस्क्राइब कर रहा है, सो ये थाइमस है, ये देखो यहाँ पे वैकुलाइजेशन हो रखा है, ठीक है, ये एरो भी दिखा रखा है कि वैकुलाइजेशन हो रखा है, ओके, वैकुलाइजेशन हो रहा है. सो थाइमस में क्या होता है, नाउ यू नीड टू नो कि फिटस है, फिटस के थाइमस में क्या काम हो रहा है अभी. सो थाइमस में बेसिकली यू आर द बेस्ट प्रोसेस विच इज टेकिंग प्लेस एट प्रेजेंट इज बेसिकली क्या क्या हो रहा है थाइमस में, बेसिकली क्या हो रहा है, सेलेक्शन हो रहा है, ठीक है, थाइमस में टी सेल्स का सेलेक्शन चल रहा है. सो बेसिकली इन थाइमस इन सेकेंड ट्राइमेस्टर देयर विल बी सेलेक्शन ऑफ टी सेल्स, कौन सा टी सेल्स का, जैसे इन पॉजिटिव एंड नेगेटिव सेलेक्शन चल रहा है वहाँ पे, ठीक है. सो नाउ द पॉजिटिव एंड नेगेटिव सेलेक्शन, एंड वी नो वेरी वेल, हमने हमारा इम्यूनिटी के लेक्चर्स में भी पढ़ा है कि द पॉजिटिव एंड नेगेटिव सेलेक्शन, इन पॉजिटिव सेलेक्शन द इंटरमीडिएट सेल्फ रिएक्टिंग टी सेल्स जो होते हैं दैट विल बी सर्वाइविंग, एंड दो सेल्स विच आर हाईली रिएक्टिव, हाईली सेल्फ रिएक्टिव होते हैं, और दो सेल विथ सो नो रिएक्शन दो सेल्स आर किल्ड और दो सेल आर रिमूव फ्रॉम टी सेल्स और रिमूव फ्रॉम द मैचुरेशन, आगे का प्रोसेस से रिमूव कर दिया जाता है बाय द प्रोसेस ऑफ एपोप्टोसिस, ओके, सो बाय द प्रोसेस ऑफ एपोप्टोसिस से कर दिया जाता है.
सो ऑब्वियसली दिस इज ऑल्सो शोइंग कि ये सेल्स एपोप्टोटिक हो गया है, यहाँ पे एपोप्टोटिक हो गया है और द मैक्रोफेजेस हैव ईटन दैट सेल एंड देन हैंस दिस वैगुलाइजेशन आ रहा है, वैगुलाइजेशन आ गया. सो एपोप्टोटिक सेल्स और उसको ये वैगुलाइजेशन आ गया, ठीक है. सो बेसिकली दिस इज टेकिंग अबाउट टॉकिंग अबाउट एपोप्टोसिस, इट इज टॉकिंग अबाउट द प्रोसेस दैट इज कॉल्ड एपोप्टोसिस. एंड वी नो दैट एपोप्टोसिस अगर नहीं हो रहा है उन सेल्स का तो वो कौन सा रेगुलेटरी सेल्स बनाते हैं. हमने हमारे इम्यूनोलॉजी के मैकेनिज्म में पढ़ा था कि अगर हाईली रिएक्टिव सेल्स एल्स का एपोप्टोसिस नहीं हो रहा तो दे आइदर दे कैन फॉर्म रेगुलेटरी सेल्स. ओके, रेगुलेटरी सेल्स बना सकते हैं जो कि इम्यून मीडिएशंस को रोकता है, ठीक है. सो वी हैव टॉक अबाउट इन आवर इम्यूनोलॉजी क्लास दिस एंड द आंसर टू दिस विल बी एपोप्टोसिस. ओके, द एपोप्टोसिस हो रहा है, देयर इज नो एट्रोपी, देयर इज नो नेक्रोसिस, बट इट इज एपोप्टोसिस इन केस ऑफ थाइमस इन अ चाइल्ड. ओके, सेकेंड ट्राइमेस्टर फीटल में थाइमस अगर आप निकालोगे तो यू कैन सी ट्रेनिंग चल रहा होता है और उसमें एपोप्टोसिस हो रहा होता है, ठीक है. सो दिस द बेस एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस इज एपोप्टोसिस. सो दिस इज बेसिकली एपोप्टोसिस. थाइमोसाइट टारगेट फॉर डिलीशन अंडरगो टाइटली रेगुलेटेड सेलुलर फ्रेगमेंटेशन. एपोप्टोटिक बॉडीज आर कंज्यूम बाय द फेगोसाइट्स लाइक मैक्रोफेजेस विच गिव्स द अपेरेंस ऑफ क्लियर स्पेस फील्ड विद ग्रेनुलर डेब्रीज. ओके, सो बेसिकली दिस इज एक्सप्लेनिंग और दिस इज अ क्लासिकल पिक्चर ऑफ एपोप्टोसिस. Now you have been given another question. So after allogenic bone marrow transplantation with engraftment, a desquamative skin rash occurs. So you are given that there is allogenic bone marrow transplantation and there is skin में desquamative skin rash हो रहा है. So basically this is leading towards हमने पढ़ा भी हुआ इम्यूनोलॉजी में ये graft versus. सो हमारे इम्यूनोलॉजी का वीडियोज़ में आई हैव टॉक्ड अबाउट ग्राफ वर्सेस होस्ट रिएक्शन. सो बेसिकली ग्राफ वर्सेस होस्ट वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक पूछ सकता है एग्जाम में. सो ये ग्राफ वर्सेस होस्ट रिएक्शन के बारे में पूछ रखा है. सो द माइक्रोस्कोपिक फाइंडिंग आर सोन. सो व्हाट इज द मैकेनिज्म ऑफ इंजरी. सो देयर इज माइक्रोस्कोपिक फाइंडिंग है ना. सो कुछ सेल्स के साइज बढ़े हुए हैं, थोड़ा बहुत एटीपिया हो रखा है ना. बट द मेजर थिंग इज यहाँ पे दिखा रखा है, एरो भी दिखा रखा है. दिस ये क्या एपोप्टोटिक बॉडी है ये, ठीक है. दिस इज एपोप्टोटिक बॉडी. सो एपोप्टोटिक बॉडी भी फॉर्म हो रखा है, ठीक है. सो नाउ व्हाट इज द मैकेनिज्म ऑफ इंजरी. सो मैकेनिज्म ऑफ इंजरी और इसको इसमें क्या हो रखा है. सो ये एक मैकेनिज्म ऑफ इंजरी से भी ज़्यादा दिस इज ट्राइंग टू आस्क कि व्हाट इज द मैकेनिज्म ऑफ दिस फॉर्मेशन ऑफ दिस एपोप्टोटिक बॉडी और ये सब को. तो सो बेसिकली यह इट इज वन इज ग्रेनजाइम मीडिएटेड किलिंग. ओके, इन्फ्लामेसोम मीडिएटेड किलिंग, एच ओ सी एल मीडिएटेड किलिंग और कैप्सिस इंडिपेंडेंट किलिंग. सो बेसिकली यहाँ पे अगेन दिस ये सारा एपोप्टोसिस के पाथवेज को दिखा रहा है. सो वन वे ऑफ टेकिंग प्लेस ऑफ एपोप्टोसिस ग्रेनजाइम मीडिएटेड किलिंग एंड ऑब्वियसली एलोजेनिक बोन ग्राफ में ग्रेनजाइम मीडिएटेड किलिंग हो रहा है. सो बेसिकली द आंसर टू दिस विल बी ग्रेनजाइम मीडिएटेड किलिंग. ओके, सो नाउ बेसिकली विद दिस वी कम टूवर्ड्स. सो ये इमेज है. सो इमेज बेस का. सो वी कम टूवर्ड्स सम ऑफ द फ्लो चार्ट्स, इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट्स. ओके, सो इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट्स. आई थिंक आई नीड 1-2 minutes ब्रेक. ओके, सॉरी फॉर द इंटरप्शन. Sorry for the interruption. We were at apoptosis पे थे. So now I had to go for nature's call.
मैं वैसे लंबा हो गया था क्लास, कोई बात नहीं, एक छोटा सा ब्रेक. सो नाउ दिस इज बेसिकली एक्सप्लेनिंग द मैकेनिज्म ऑफ पायरोप्टोसिस. सो वी हैव टॉक अबाउट पायरोप्टोसिस. सो यह इन द ऑप्शन ऑल्सो देर इज गिवन एन ऑप्शन दैट इज इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेजोम मीडिएटेड किलिंग. सो ये इन्फ्लामेजोम मीडिएटेड किलिंग कब आएगा? सो बेसिकली बिकॉज ऑफ एनी इन्फेक्शन और इरिटेंट्स, इन्फेक्शन और इरिटेंट्स, सो दे कैन बी एक्ट बाय एट द प्लाज्मा मेम्ब्रेन, विद इन द साइटोप्लाज्म और विद इन द साइटोप्लाज्म और आ गए हैं तो एट द प्लाज्मा मेम्ब्रेन दे कैन इंटरैक्ट विद द PRR एंड सो दे कैन इंटरैक्ट विद द टोल लाइक रिसेप्टर्स. ओके, एंड दिस टोल लाइक रिसेप्टर्स दे विल एक्टिवेट द प्रो कैस्पेसिस 11 टू कैस्पेसिस 11. सो वन मेथड ऑफ पायरोप्टोसिस इज एक्टिवेशन ऑफ प्रो कैस्पेसिस 11 टू कैस्पेसिस 11. सो कैस्पेसिस 11 इज हेल्पिंग देयर. ओके, देन ऑब्वियसली दे विल इंक्रीज द सेल परमेबिलिटी, सेल स्वेलिंग एंड डैमेज विच विल रिजल्ट इन टू द पायरोप्टोसिस. ओके, सो दिस इज पायरोप्टोसिस. देन अगेन there is another method also, that is they can interact with nod like receptors and they with this with interaction with nod like receptor will activate your inflammasome. So inflammasome containing complexes, okay, and this inflammasome containing complex they will activate pro caspases 1. So inflammasome mediated will activate pro caspases 1. So pro caspases 1 will activate caspases 1 and hence there will be activation of interleukin 1b and interleukin 18. Okay, so this will again increase permeability and damage results and there will result into pyroptosis. So basically इंट्रोल्यूकिन 1, सो दिस इज ए फीवर जनरेट होता है, इसमें फीवर आता है. ओके, सो दिस इज इंट्रोल्यूकिन मीडिएटेड सेल डेथ कहते हैं, इन्फ्लामेसोम मीडिएटेड सेल डेथ भी कहते हैं. ओके, सो दिस इज पायरोप्टोसिस, हैंस नेम पायरो ऑल्सो. सो पायरो हेल फायर फायरो भी नेम कर दिया गया. ओके, सो दिस ये फ्लो चार्ट है, वेरी इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट फॉर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू टू अंडरस्टैंड पायरोप्टोसिस. ठीक है, पायरोप्टोसिस समझने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट है. Now this is another flow chart which is basically helpful in understanding necroptosis. Okay, so quickly you can do necroptosis is basically caspases independent killing. Okay, caspases independent killing. So the fourth option in this previous question was caspases independent killing. So ये कैसे होगा? Obviously ये TNF binding and TNF receptors होते हैं, उसका binding होता है. So TNF receptor से bind करेगा, ये RIP1 and RIP3 को recruit कर देता है and that RIP1 if caspases 8 is activated it will result into apoptosis. और कैस्पेसिस 8 अगर एक्टिवेट नहीं होता है देन विदाउट कैस्पेसिस एक्टिवेशन इट विल रिजल्ट इनटू द मेटाबॉलिक अल्टरेशन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया एंड देन दिस विल अब माइटोकॉन्ड्रिया का अल्टरेशन हो गया, अब ये बेसिकली नेक्रोसिस के पाथवे में चला गया. ठीक है, ATP डिक्रीज हो जाएगा, बायोएनर्जेटिक क्राइसिस हो जाएगा और बेसिकली ये नेक्रोसिस का पाथवे, जो नेक्रोसिस का मैकेनिज्म हो रहा है वो फिर हो जाएगा. ठीक है, फ्री रेडिकल्स इंक्रीज हो जाएंगे. सो दिस इज बेसिकली नेक्रोप्टोसिस. सो ये नेक्रोप्टोसिस का मैकेनिज्म है. ठीक है, सो दिस इज एक्सप्लेनिंग द नेक्रोप्टोसिस मैकेनिज्म एंड दैट वाज पायरोप्टोसिस, वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, कैस्पेसिस इंडिपेंडेंट किलिंग होता है नेक्रोप्टोसिस. ओके, एंड कैस्पेसिस 11 एंड कैस्पेसिस 1 डिपेंडेंट किलिंग होता है नेक्रोप्टोसिस, सॉरी पायरोप्टोसिस. और वहाँ पे पायरोप्टोसिस में यू ऑल्सो रिमेंबर दैट इन्फ्लामेजोम्स मीडिएटेड होते हैं, TNF मीडिएटेड होते हैं. ठीक है, ये RIP1 एंड RIP2 मीडिएटेड, RIP3 मीडिएटेड होते हैं. नीड टू अंडरस्टैंड दिस मैकेनिज्म. ओके, नाउ ये एपोप्टोसिस के बारे में भी अगर बात कर रहे हैं तो नाउ यू कैन सी देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेथड. टी सेल्स और नेचुरल किलर सेल्स डायरेक्टली परफोरिंस और ग्रेन एंजाइम्स मीडिएटेड काम करते हैं. ओके, सो बेसिकली हमारे केस में ग्रेन एंजाइम्स मीडिएटेड क्यों हो गया? बिकॉज जो भी ग्राफ वर्सेस होस्ट रिएक्शन हो रहा है वो टी सेल मीडिएटेड है एंड टी सेल नेचुरल किलर सेल्स वो क्या करेंगे, ऑब्वियसली परफोरेंस रिलीज करते हैं. दैट परफोरेंस हेल्प्स फॉर द एंट्री ऑफ ग्रेनजाइम्स एंड ग्रेनजाइम्स एंड परफोरेंस क्या करते हैं, फिर दिस ग्रेनजाइम्स एंड परफोरेंस दे विल एक्टिवेट द एग्जीक्यूशनर इन एग्जीक्यूशनर फेज ऑफ कैस्पेसिस एंड फिर एपोप्टोसिस कराते हैं. ठीक है, सो वो एपोप्टोसिस करा देंगे. सो सिंपल मैकेनिज्म. ओके, ग्राफ वर्सेज होस्ट डिजीज का. नाउ दे कैन ऑल्सो बाइंड टू द फास्ट लिगेंड, सो फास्ट लिगेंड डेथ रिसेप्टर्स के थ्रू, तो ये भी फिर ये दिस ऑल्सो विल एक्टिवेट योर एजुकेशनर कैस्पेसिस, दे विल रिजल्ट एंड टी एन एफ बाइंडिंग लिगेंड के साथ. ओके, नेक्रोप्टोसिस वाला टी एन एफ बाइंडिंग. ओके, लॉस ऑफ विड्रॉल ऑफ ग्रोथ फैक्टर, सो दिस विल एक्ट, दिस इज अ मेजर फेनोमेनन जो माइटोकॉन्ड्रियल पाथवे का होता है. सो डेथ रिसेप्टर पाथवे एंड माइटोकॉन्ड्रियल रिसेप्टर पाथवे होता है. ठीक है, एंड DNA डैमेज कैन ऑल्सो डायरेक्टली एक्ट ऑन द न्यूक्लियस एंड दैट विल रिलीज ऑब्वियसली P53. ओके, जनरेटेड बाई सेल साइकिल एंड दिस P53 अगेन इफ इट कांट
रिपेयर नहीं कर पाता है, सो दिस विल अगेन लीड टू एपोप्टोसिस. ओके, सो दिस आर द डिफरेंट मेथड्स जिससे एपोप्टोसिस हो सकता है. ओके, दिस आर द डिफरेंट मेथड्स एंड पाथवेज वेयर एपोप्टोसिस कैन अकर और एपोप्टोसिस हो सकता है. ठीक है, सो यू नीड टू रिमेंबर दिस ऑल्सो. नाउ फिर एपोप्टोसिस के बारे में वी नीड टू अंडरस्टैंड इज वी आर कंसर्न अबाउट दिस टू पाथवेज वेरी मचली. सो वन इज डेथ रिसेप्टर मीडिएटेड पाथवे विच इज बेसिकली एसोसिएटेड विद फास्ट लिगेंड TNF एंड ट्रायल से रिलेटेड होता है. सो देर विल बी डेथ रिसेप्टर, डेथ लिगेंड पाथवे कहते हैं इसको. बेसिकली देर इज एन एडाप्टर प्रोटीन, ओके, डेथ रिसेप्टर पाथवे एंड देर इज एन एडाप्टर प्रोटीन फैड. सो फैड इज एन एडाप्टर प्रोटीन एंड दिस एडाप्टर प्रोटीन इज ऑब्वियसली फंक्शनिंग और दिस इज एक्टिवेटेड. ओके, ट्राईपोलीमराइजेशन होता है इसका और ये एक्टिवेटेड होता है. ठीक है, तो फैट इज अ एडाप्टर प्रोटीन विच विल एक्टिवेट, ओके, डेथ रिसेप्टर पाथवे में एक्टिवेट होता है. सो दिस इज फैट इज फास्ट एसोसिएटेड डेड डोमेन. नाउ ऑब्वियसली वेन एवर ये फैट को एक्टिवेट कर दिया जाता है, सो देन कैस्पेसेस 8 विल बी एक्टिवेटेड. ओके, द कैस्पेसेस 8 विल बी एक्टिवेटेड. सो नाउ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग दैट इज कैस्पेसेस 8 आर इनहिबिटेड बाय द इनहिबिटर्स ऑफ एपोप्टोसिस. सो दिस इज इनहिबिटर्स ऑफ एपोप्टोसिस इनहिबिटिंग कैस्पेसेस 8 एंड ऑब्वियसली इफ देर आर इनहिबिटर्स ऑफ एपोप्टोसिस, एपोप्टोसिस को इनहिबिट कर देते हैं या कैस्पेसेस 8. ओके, सो इनहिबिटर्स ऑफ एपोप्टोसिस प्रेजेंट होता है. नाउ जस्ट रिमेंबर देर इज ऑल्सो वन मोर प्रोटीन दैट इज सी फ्लिप. ओके, सी फ्लिप इज बेसिकली नथिंग बट सी फ्लिप इज अ सेलुलर, दिस इज सी फ्लिप इज सेलुलर फ्लाइस FL फ्लाइस इनहिबिटर प्रोटीन. ओके, सो ये क्या करेगा, दिस इनहिबिट्स कैस्पेसेस 8 और यू कैन से दैट प्रो कैस्पेसेस 8 जो कैस्पेसेस 8 में फॉर्म होता है तो इसको फॉर्म होने नहीं देगा. ठीक है, सो दिस विल इनहिबिट द प्रो, बट सी फ्लिप कैन ऑल्सो एक्टिवेट इट, सी फ्लिप कैन ऑल्सो एक्टिवेट प्रो कैस्पेसेस. सो दिस इज बेसिकली अ कंसनट्रेशन डिपेंडेंट मैकेनिज्म, कंसनट्रेशन डिपेंडेंट. सो बहुत ज़्यादा फॉर्म में होता है तो इनहिबिट कर देता है, बहुत कम फॉर्म में होता है तो एक्टिवेट कर देता है. ओके, सो दे कैस्पेसेस 8 को एक्टिवेट भी करता है. सो सी फ्लिप का दोनों फंक्शन है. ओके, इट हैज बेसिकली क्वेश्चंस में सी फ्लिप इनहिबिटर के रूप में ही ज़्यादातर आता है, बट यू कैन देर कैन बी एन ऑप्शन ऑल्सो कि बोथ रोल्स, इट इनहिबिट्स ऑल्सो एंड इट एक्टिवेट्स ऑल्सो, एक्टिवेट भी करता है और इनहिबिट भी करता है, यानी कि इसका दोनों फंक्शन होता है. ठीक है, सो यू कैन जस्ट रिमेंबर वन दिस थिंग. नाउ obviously this caspases 8 will activate caspases 3, so they are the executioner caspases and they are the initiator caspases. okay, so they are initiator caspases hain aur ye executioner caspases hain. now here one more thing you need to know that IAP that is inhibitors of apoptosis, they are inhibiting this caspases 8, but IAPs can also be inhibited. so IAP caspases 3 ko bhi inhibit kar dete hain, remember. so IAPs are inhibited by स्मैक एंड डायब्लो. ओके, सो स्मैक एंड डायब्लो आर एपोप्टोटिक फैक्टर, ये एपोप्टोसिस करा रहे हैं. ठीक है, एपोप्टोटिक फैक्टर हैं, दे आर एपोप्टोटिक फैक्टर बिकॉज दे आर इनहिबिटिंग इनहिबिटर्स ऑफ IAPs. ओके, सो स्मैक एंड डायब्लो कैन इनहिबिट IAPs. सो दिस अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट है एंड ऑब्वियसली नाउ कैस्पेसिस 3 विल रिजल्ट इन क्लीवेज, सबस्ट्रेट क्लीवेज एंड एपोप्टोसिस. ओके, सो दिस इज द डेथ डोमेन पाथवे. नाउ देर इज अनदर पाथवे ऑब्वियसली माइटोकॉन्ड्रियल पाथवे, जो कि ऑब्वियसली कुछ इंजुरी, गामा रेडिएशन, DNA रेडिएशन, ऑक्सीजन रेडिकल्स के वजह से हो गया है ना, DNA इंजुरी की वजह से हो गया. सो वाट दे डू, द फर्स्ट थिंग दे डू आर दे एक्टिवेट द सेंसर, सेंसर BCL2 फैमिली सेंसर्स को एक्टिवेट करते हैं. रिमेंबर वीम, बैड, वीम, प्यूमा, बिड, दे ऑल आर सेंसर्स. ओके, सेंसर्स हैं, ये सेंसर्स को एक्टिवेट करते हैं एंड सेंसर वेयर दे आर बेसिकली प्रो एपोप्टोटिक. बट नाउ दिस सेंसर्स व्हाट दे डू, दे इनहिबिट BCL2 फैमिली, BCL2, BCLX, XL फैमिली एंड BCLXL, BCL2 फैमिली को इनहिबिट करते हैं. ठीक है, सो बेसिकली दे इनहिबिट दिस BCL फैमिली, ये इनहिबिट हो गया एंड बैक्स एक्टिवेट हो गया. ठीक है, बैक्स एक्टिवेट हो गया. इन रियल सेंस दिस BCL2 विल इनहिबिट एपोप्टोसिस, एपोप्टोसिस होने नहीं देगा. BCL2 तो एंटी एपोप्टोटिक, वी नो वेरी वेल. सो दिस हैंस BCL2 इज एंटी एपोप्टोटिक, इट विल इनहिबिट द बैक, बैक को और बैक्स को, बैक एंड बैक्स आर एपोप्टोटिक, सो दे आर एपोप्टोटिक. सो बेसिकली वेन एवर दिस भीम एंड दे आर एक्टिवेटेड, दे विल एक्टिवेट बैक एंड बैक, बैक एंड बैक्स एंड बैक. ओके, एंड इन इफ देर इज एपोप्टोसिस नहीं होना है तो ये इनको इनहिबिट कर देता है. ठीक है, नाउ देर इज वन मोर थिंग विच यू नीड टू रिमेंबर इज ऑब्वियसली वट यू नीड टू रिमेंबर इज देर इज अ ट्रंकेटेड बिट, बीड. ओके, ये ट्रंक, इसको साफ कर लेते हैं. ठीक है,
सो यहाँ पे बीड, ये टी बीड है ना, इसको ट्रंकेटेड बीड कहते हैं। सो वो क्या कहता है, जो बीड है था बीड बैड वीम, सो ये भी प्रोपेप्टर ठीक है सेंसर। सो ये जो ये एक्टिवेट जब हो जाता है बीड, वेन एवर बीड वाट एवर वाट हैपन्स जो कैस्पेस इज एट, सो दिस इज अ क्रॉस टॉक बिटवीन, सो जो कि डेथ लिगेंड के तरफ से जो ये फास्ट लिगेंड के मैकेनिज्म से जो एपोप्टोसिस हो रहा है वो कैस्पेसिस 8 एक्टिवेट हो रहा है। ओके, कैस्पेसिस 8 विल रिजल्ट इनटू एपोप्टोसिस, बट नाउ दिस कैस्पेसिस 8 कैन आल्सो एक्टिवेट दिस माइटोकॉन्ड्रियल पाथवे आल्सो। हाउ? द कैस्पेसिस 8 विल ऑब्वियसली रिजल्ट इनटू फॉर्मेशन ऑफ ट्रंकेटेड बीड। ओके, बीड जो होता है, बीड जो इंजाइम होता है, जो बीड जो BCL2 फैमिली जो बीड है प्रो एपोप्टोटिक फैक्टर, नाउ दिस बीड इज ब्रोकन और इट इज कन्वर्ट इनटू ट्रंकेटेड बीड एंड दिस ट्रंकेटेड बीड कैन आल्सो इनहिबिट BCL2। ओके, ये ट्रंकेटेड बीड कैन इनहिबिट BCL2 वाया दिस डेथ रिसेप्टर पाथवे। ओके, एंड हैंस व्हेन दिस आर इनहिबिटेड ऑब्वियसली ये माइटोकॉन्ड्रियल पाथवे भी बिगिन हो जाता है। सो दिस इज क्रॉस टॉकिंग बिटवीन क्रॉस टॉकिंग बिटवीन द डेथ रिसेप्टर पाथवे एंड माइटोकॉन्ड्रियल पाथवे। ठीक है, क्रॉस टॉकिंग। सो क्रॉस टॉकिंग कौन करवा रहा है? कैस्पेसिस 8 करवा रहा है। कैस्पेसिस क्या करवा रहा है? बीड को, जो बीड BID बीड है, बैड बीड वीम, बैड वीम बीड है ना, प्यूमा एंड नॉक्सा जो हमने पढ़ा था न्यूमोनिक्स भी कि दे आर द सेंसर्स, बैड वीम, सो बैड बुरा भीम, बैड भीम बीड पूमा एंड नॉक्सा जमा। सो बीड को क्या करता है ये, बीड इज ऑल्सो प्रो अपोप्टोटिक और इज अ सेंसर मॉलिक्यूल, इट कन्वर्ट्स इनटू ट्रंकेटेड बीड, इसको ट्रंकेटेड भीम बीड में कन्वर्ट कर देता है एंड दिस ट्रंकेटेड बीड विल रिजल्ट इनटू इनहिबिशन ऑफ दिस BCL2 एंड BCL XL। ओके, सो दिस विल रिजल्ट इनटू योर व्हाट यू कॉल इट apoptosis. So cytochrome C will be releasing, cytochrome C will combine with the AFPA. Okay, apoptosome will form, caspases 9 will be activated. So yeah, see here IAPs, this IAPs will basically inhibit caspases 3 also, caspases 9 also, caspases 8 also, sabko inhibit kar raha hai, and SMAC and Diabola will inhibit this इनिबिटर्स। ओके, सो क्या ये इनिबिटर्स को इनिबिट करता है। सो वेरी दिस पिक्चर इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपको रेगुलेशन बता रहा है, एपोप्टोसिस का रेगुलेशन, एपोप्टोसिस का प्रोसेस, क्रॉस टॉक बिटवीन एपोप्टोसिस सब कुछ बता रहा है। ओके, सो वेरी इंपॉर्टेंट फिगर, वेरी इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट, जस्ट कीप इन माइंड, इसको पढ़ो एंड गो एंड रीड, यू कैन जस्ट रीड योर एपोप्टोसिस आफ्टर दिस, यू विल अंडरस्टैंड बेटर। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट है, एपोप्टोसिस को कंप्लीटली इंक्लूड कर रखा है। ठीक है, सो नाउ दिस इज अनदर क्वेश्चन, ये तो बहुत हिट क्वेश्चन है, एवरीबॉडी नाउ नो अबाउट दिस क्वेश्चन। ओके, एवरीबॉडी एवरीवन नो अबाउट दिस क्वेश्चन, सो दिस इज अ वेरी वेरी हिट क्वेश्चन नीट में, दिस कैन बी आस्क्ड इन नीट। ओके, सो दिस इज अ बेसिकली एगारोस जेल इलेक्ट्रोफोलिसिस फ्रॉम अ DNA ऑफ अ पॉपुलेशन ऑफ अ सेल एज सीन अंडर अल्ट्रावायलेट लाइट इज शोन बिलो, व्हाट इज द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ द फाइंडिंग एज शोन इन द। सो यहाँ पे तीन चीज दिखाया गया है, सो बेसिकली दिस इज अ नॉर्मल फेनोमेनन विच यू कैन सी, सो दिस इज अ लेडर पैटर्न दिख रहा है और ये स्मेयर पैटर्न दिख रहा है। ठीक है, सो ये तीन पैटर्न दिख रहे हैं, सो व्हाट बेसिकली व्हाट इज द करेक्ट आंसर टू दिस, नाउ एवरीबॉडी नो दिस, एपोप्टोटिक सेल्स लेडर पैटर्न दिखाता है, पॉपुलेशन ऑफ वायबल सेल्स, ओके ये नॉर्मल दिखा रहा है, मिक्स पॉपुलेशन बेसिकली नहीं है ये, एंड फोर्थ ऑप्शन प्रीडोमिनेंट नेक्रोटिक सेल्स, यस दे आर प्रीडोमिनेंटली नेक्रोटिक सेल्स दिखाता है। ठीक है, नाउ इट्स नॉट दैट, नेक्रोटिक सेल्स कैन ऑल्सो शो लेडर पैटर्न नेक्रोटिक सेल्स भी दिखा सकता है। सो दिस इज बेसिकली द नेक्रोटिक सेल्स कंप्लीट, जब नेक्रोसिस हो चुका है उस टाइम का दिखा रहा है। सो लेडर पे शुरू में नेक्रोटिक सेल्स कैन ऑल्सो शो नेक्रोटिक सेल्स ऑल्सो धीरे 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 होता है ना, ये तो फाइनल स्टेज का दिखाया गया, एंड स्टेज का क्वेश्चन बनाने के लिए इंपॉर्टेंटली इंड स्टेज, नेक्रोटिक सेल्स में भी लेडर पैटर्न होके फिर ऐसा होता है। ठीक है, नेक्रोटिक सेल्स में भी लेडर पैटर्न दिख सकता है, इट्स नॉट दैट नेक्रोटिक सेल्स में लेडर पैटर्न नहीं दिखेगा। ठीक है, सो अस्मेयर पैटर्न ऑफ DNA फ्रेगमेंटेशन इज थॉट टू बी इंडिकेशन ऑफ नेक्रोसिस, अस्मेयर पैटर्न ऑफ DNA फ्रेगमेंट इज थॉट टू बी इंडिकेशन ऑफ नेक्रोसिस, बट दिस मे बी लेट ऑटोलाइटिक फेनोमेनन। सो ये जो नेक्रोसिस है, ये जो DNA स्मेयर पैटर्न है, दिस इज अ लेट ऑटोलाइटिक फेनोमेन। ओके, इनिशियली क्या होता है, इनिशियली नेक्रोसिस में भी DNA लैडर पैटर्न दिख सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, सो जस्ट रिमेंबर, डोंट से कि हाँ उसमें स्मेयर पैटर्न में नेक्रोसिस में ऑलवेज नेक्रोसिस अगर वहाँ पे ऑप्शन होता तो ऑब्वियसली दैट वुड नॉट बी योर आंसर, ऑलवेज नेक्रोसिस में वो प्रेजेंट नहीं होता है, नेक्रोसिस में भी लैडर पैटर्न हो सकता है। ओके,
So this is again same thing. LAN A is a viable cell. LAN B is for apoptosis. Okay, 200 to 250 nuclear base में जगह जगह काटता जाता है. And cultural obviously this is necrosis or smearing pattern of DNA. Now coming to the another question. A 25-year-old man is a cigarette smoker. Okay, with chronic cough and frequent severe respiratory infection. The microscopic appearance of his bronchial epithelium is shown. Which process best explain this? Okay, so they have given you that he is a smoker. So he had some stress. They are saying that he has a severe respiratory infection. That is, his bronchus are involved. Okay, so this is an image or slide of a bronchus. So bronchus का slide है. तो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको? ये देखो, ये है. This is a columnar epithelium, okay, stratified epithelium जैसा लग रहा है. And here you can see even ciliata, ciliated, okay, this is the ciliated cells है. See here, and you move from here, यहाँ से move करो इस epithelium में, और देखो यहाँ तक भी cilia थोड़ा थोड़ा दिख रहा है. And see here, there are no cilia, nucleus, यहाँ तक पहुँच गए, है ना, और ये basal cell, so this is squamous cell. So ये क्या हो गया? Obviously, इस columnar cells यहाँ तक चलते स्क्वामस बन गए. ओके, सो ये स्क्वामस मेटाप्लेजिया है. दिस इज क्लासिकल एग्जांपल ऑफ स्क्वामस मेटाप्लेजिया. सो द आंसर टू दिस विल बी स्क्वामस मेटाप्लेजिया. ठीक है. सो द स्यूडो स्ट्रेटिफाइड सिलेटेड कॉलुमनर एपिथेलियम इज ट्रांसफॉर्म इनटू स्ट्रेटिफाइड स्क्वामस एपिथेलियम. सो दिस इज एन एग्जांपल ऑफ स्क्वामस मेटाप्लेजिया. वी हैव टॉक्ड अबाउट मेटाप्लेजिया इन आवर प्रीवियस सेक्शन में. तो आई एम नॉट एक्सप्लेनिंग अबाउट मेटाप्लेजिया नाउ. सो दिस इज अ पैप स्मेयर ऑफ फीमेल विथ कंप्लेन ऑफ डिस्चार्ज. विच ऑफ द फॉलोइंग एक्सप्लेन्स द एरो इन द इमेज. सो ये जो पैप स्मेयर है फीमेल विद प्रेजेंट ऑफ डिस्चार्ज. सो हियर यू कैन सी ऑब्वियसली सुपरफिशियल एपिथेलियल सेल्स दिख रहे हैं, इंटरमीडिएट एपिथेलियल सेल्स दिख रहे हैं. ठीक है. सो बेसिकली पैप स्मेयर में क्या क्या दिखेगा आपको? सुपरफिशियल एपिथेलियल सेल्स दिखते हैं. ठीक है. और इंटरमीडिएट एपिथेलियल सेल्स दिखते हैं और बेसल एंड पैराबेसल सेल्स दिखते हैं. ठीक है, बेसल एंड पैराबेसल सेल. सो सुपरफिशियल बेसिकली न्यूक्लियस थोड़ा छोटा होता है और ये पिंकी साइटोप्लाज्म होता है. इंटरमीडिएट सेल्स न्यूक्लियस थोड़ा बड़ा होता है. ओके, एंड दिस इज पर्पलिश होता है, पिंकीस एकदम पिंकीस कलर नहीं रखता. एंड ऑब्वियसली बेसल एंड पैराबेसल सेल्स न्यूक्लियस और बड़ा और सेल छोटा हो जाता है. ठीक है. सो दिस आर थ्री टाइप्स ऑफ मेजर सेल्स विच यू कैन सी इन केस ऑफ पैप स्मेयर. ठीक है. सो यह सी दिस न्यूक्लियस. सो दे आर सेइंग इस न्यूक्लियस. सो दिस न्यूक्लियस एंड दिस इस न्यूक्लियस में क्या हो रहा है? सो बेसिकली दिस न्यूक्लियस इज बेसिकली स्मॉलर देन दिस. हो सो व्हाट इज हैपनिंग हियर? स्मॉल साइज स्मॉल हो रहा है तो क्या हो रहा है यहाँ पे? पिकनोसिस हो रहा है. ठीक है. सो व्हाट इज ऑकरिंग हियर? पिकनोसिस. सो द आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी ऑब्वियसली पिकनोसिस. ओके, ना तो लाइसिस हो रहा है, ना फ्रेगमेंटेशन हो रहा है न्यूक्लियस का. सो ना सेगमेंटेशन हो रहा है. ठीक है. सो बेसिकली क्या हो रहा है? कार्योहेक्सिस मतलब फ्रेगमेंटेशन हो गया, लाइसिस हो गया न्यूक्लियस पूरा लाइसिस हो गया, लाइस हो गया. और पिकनोसिस मतलब साइज न्यूक्लियस का साइज डिक्रीज होना. सो यह व्हाट इज हैपनिंग? पिकनोसिस इज ऑकरिंग. सो साइज ऑफ द न्यूक्लियस इज डिक्रीजिंग हियर. ओके, सो यू नीड टू नो दिस वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट. नाउ कमिंग टू द अनदर क्वेश्चन. So basically this question is saying a 29-year-old female became sexually active at the age of 14 years and she had since then had 18 male sexual partner. So her routine pap smear shows abnormal cells which prompted a cervical biopsy. So she is having a basically change in the sexual partner, so she can have some problem with your cervical. Okay, the cells of the cervical cells might have some problems. So the microscope appearance of the biopsy species is shown. What changes do you see here? So basically here, see, this is a cervical epithelium and this is cervical epithelium is showing squamous epithelium. Okay, this is a squamous epithelium. सर्वाइकल में स्क्वामस एपिथेलियम होता है. सो ये स्क्वामस एपिथेलियम दिखा रहा है. सो बेसिकली गुड. सो दिस इज अ नॉर्मल एपिथेलियम. सो देर इज नो प्रॉब्लम इन दिस. दे आर द बेसल सेल्स. ओके, एंड दे सेल्स नीचे ऊपर जा रहे हो तो घटते जा रहे हैं. नाउ सी जस्ट सी हियर ट्रांसमिशन. सो यह द सेल्स दिस बेसल सेल्स द साइज ऑफ द बेसल सेल्स हैव इंक्रीज. सो सी हियर द साइज एंड रिलेट दिस साइज विद दिस. बेसल सेल्स का साइज इसे बढ़ गया एंड द सेल्स दिस सेल्स आर राइजिंग अप ऊपर भी. सो यू सी दिस ऑल द केराटिनोसाइट्स प्रेजेंट बट यहाँ पे ये नहीं प्रेजेंट है. ओके, सो यहाँ पे ये प्रेजेंट नहीं है एंड दो सेल्स हैव बिकम लार्ज
and some atypical sales are also seen. Okay, the large hyperchromatic also seen. So basically this feature is of what? सो दिस फीचर इज नॉट मेटाप्लेजिया. ये क्योंकि यहाँ पे कॉलुमनर सेल्स में कुछ सेल्स एक सेल दूसरे सेल में तो कन्वर्ट नहीं हुआ है. सो ये मेटाप्लेजिया तो नहीं है. ओके, कहीं भी स्क्वामस सेल ही बन रखा है ना, और स्क्वामस सेल से स्क्वामस सेल्स में क्यों कन्वर्ट होना है, दैट इज नॉट अ मेटाप्लेजिया. सो फॉर मेटाप्लेजिया वन फॉर्म ऑफ सेल शुड बी कन्वर्टेड इन टू अदर फॉर्म ऑफ सेल. सो दिस इज नॉट अ मेटाप्लेजिया. सो दिस फर्स्ट थिंग यू नीड टू नो. द सेकेंड थिंग यू नीड टू नो हियर देर आर सम ऑफ द सेल्स आर शोइंग हाइपरक्रोमेजिया, एटिपिकल सेल्स भी दिख रहे हैं. और सो दिस प्रोसेस इज बेसिकली यहाँ पे इस क्वेश्चंस के हिसाब से. सो या दिस इज शोइंग द बेस्ट ऑप्शंस इज डिस्प्लेजिया. ये डिस्प्लेजिया दिखा रहा है, ठीक है. सो दिस इज अबाउट ऑल डिस्प्लेजिया. सो नाउ व्हाट इज डिस्प्लेजिया? डिस्प्लेजिया इज बेसिकली अ डिसऑर्डर ग्रोथ. ओके, डिसऑर्डर ग्रोथ. डिस्प्लेजिया इज डिसऑर्डर सेलुलर ग्रोथ. नाउ इंपॉर्टेंट पॉइंट अबाउट डिस्प्लेजिया विथ यू नीड टू रिमेंबर इज दैट डिस्प्लेजिया इज रिवर्सिबल. Dysplasia is also reversible. So this is a point where it is checked. Most of the dysplasia, okay, dysplasia, okay, dysplasia is very close to cancer. So dysplasia basically leads to or is a pre-malignant condition hai, lekin it is also reversible. If you are removing the stress and all, so dysplasia can be reversed back, okay. So dysplasia is a reversible process. That one thing you need to remember. And another thing you need to remember is dysplasia is not a cellular adaptation, okay. Dysplasia is not a cellular adaptation. ठीक है, ये सेलुलर एडाप्टेशन नहीं है. सेलुलर एडाप्टेशन में क्या क्या है हमारे पास? हमारे पास हाइपरट्रॉपी है, एट्रॉपी है, हाइपरप्लेजिया, मेटाप्लेजिया, दिस ऑल आर सेलुलर एडाप्टेशन. बट डिस्प्लेजिया इज नॉट अ सेलुलर एडाप्टेशन. ओके, डिस्प्लेजिया इज नॉट अ सेलुलर एडाप्टेशन. बेसिकली डिस्प्लेजिया लाइक यू कैन सी इन सीन. ओके, सो ये ऑप्शन सीन का कन्फ्यूजिंग है, बट बेसिकली बेस्ट आंसर हमारा यहाँ पे डिस्प्लेजिया हो जाएगा. ठीक है, सो सीन बिकॉज सीन में भी डिस्प्लेजिया तो दिखता है. सो दिस फीचर कैन बी ऑल्सो सीन. ओके, कैंसर सीन सिर्फ सर्वाइकल कैंसर भी का सीन भी हो सकता है, इंटरन्यूक्लियर एपिथेलियल सेल भी हो सकता है. बट बेसिकली वी आर मोर कंसर्न यार अबाउट आवर ऑप्शन डिस्प्लेजिया. सो इस क्वेश्चन में ज़्यादा बेटर है कि वी टॉक अबाउट डिस्प्लेजिया. सो सीन कैन वेरी ब्रॉड, विच इज नॉट क्लासिफाइड 1, 2, 3. ओके, सो सीन कैन बी ब्रॉड. सो वी आर मोर कंसर्न अबाउट डिस्प्लेजिया इन दिस केस. ठीक है, अनदर डिस्प्लेजिया किस में दिख सकता है? जैसे कि इंडोमेट्रियल हाइपरप्लेजिया में दिख सकता है डिस्प्लेजिया. ओके, सो बेसिकली डिस्प्लेजिया इज रिवर्सिबल. बट ओके, सो नॉर्मल स्क्वामस एपिथेलियम एंड दिस ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट. ओके, विद द लॉस ऑफ नॉर्मल मैचुरेशन सिग्नल फ्रॉम बेसल सेल टू द सर्फेस, हाइपरक्रोमेट डार्कर न्यूक्लाई एंड इन लेस साइटोप्लाज्म हाई एन बाई सी रेशियो दिख रहा है. सो डिस्प्लेजिया इज बेसिकली डिसऑर्डर ग्रोथ विद द लॉस ऑफ नॉर्मल सेलुलर मॉर्फोलॉजी, मैचुरेशन एंड पोलैरिटी. द अपीयरेंस रिफ्लेक्स इंक्रीज सेल प्रोलिफरेशन एंड डिक्रीज डिफरेंशिएशन. दिस कैन ऑकर विद परसिस्टेंट इंसल्ट ऑफ एपिथेलियम विद और विदाउट प्रायर मेटाप्लास्टिक चेंजेस. ठीक है, नाउ दिस अनदर क्वेश्चन. व्हाट इज द सिक्वेंस ऑफ इवेंट ऑकरिंग इन द इमेज? सो यू हैव गिवन अ इमेज विच शोज ड्यूरेशन ऑफ इंजुरी एंड इफेक्ट ऑफ इंजुरी. ठीक है, ड्यूरेशन एंड इफेक्ट ऑफ इंजुरी दिखाया गया है. अब आपको पूछ सकता है कि कौन सा सिक्वेंस ए बी सी डी कौन सा सिक्वेंस हो रहा है इस इंजुरी में. ठीक है, ए बी सी डी कौन सा सिक्वेंस हो रहा है? सो बेसिकली दिस अ रिवर्सिबल इंजुरी. यू हैव टू हियर द सेल फंक्शन. सो कोई भी इंजुरी होता है तो सेल फंक्शन दिस गोज ऑन डिक्रीजिंग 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 एंड सी यह जब ए का चेंज तक आता है, व्हेन देयर इज इरिवर्सिबल इंजुरी का ए के चेंज तक ही सेल फंक्शन हैव डिक्रीज टू अ ग्रेट एक्सटेंट, नियरली डेथ भी हो जाता है. ठीक है, ऑब्वियसली सेल डाइज ऑफ दिस ड्यूरेशन ऑफ इंजुरी. सेल का फंक्शन कंप्लीटली जीरो हो जाता है यहाँ तक पहुँचते पहुँचते. ठीक है, नाउ रिमेंबर सो व्हाट इज हैपनिंग हियर. सो ए सो सबसे फर्स्ट चीज़ें क्या होता है, कोई भी इरिवर्सिबल सेल इंजुरी होती है. सो द फर्स्ट थिंग इज दैट इज देर विल बी अ बायोकेमिकल चेंज. ओके, सो देर बायोकेमिकल चेंज आपका सेलुलर इंजुरी होता है. सो इरिवर्सिबल इंजुरी का हॉलमार्क क्या है? मेम्ब्रेन डैमेज. सो सिंस व्हेन देर इज मेम्ब्रेन डैमेज, सो द एंजाइम्स विल रिलीज आउट रिलीज आउटसाइड. सो देर विल बी यू कैन सी बायोकेमिकल चेंजेस. ओके, सो द फर्स्ट इज बायोकेमिकल अल्ट्रेशन होगा. आफ्टर बायोकेमिकल अल्ट्रेशन सो बेसिकली
फिर क्या चेंज हो सकता है? ऑब्वियसली यदि दो स्ट्रक्चर्स जो थे, स्ट्रक्चर्स जो थे सेल के अंदर, दो स्ट्रक्चर्स दे विल स्टार्ट शोइंग चेंजेस. सो यू कैन सी अल्ट्रा स्ट्रक्चरल चेंजेस उसके बाद. सो सेकेंड विल बी अल्ट्रा स्ट्रक्चरल चेंजेस. देन द थर्डली व्हाट हैपन, देन यू कैन नाउ यू कैन जस्ट व्हेन यू डू मेक स्लाइड, सो लाइट माइक्रोस्कोपी में चेंजेस दिख सकते हैं. एंड ग्रॉसली फाइनली यू विल सी द चेंजेस इन द ग्रॉसली. सो बेसिकली दिस ऑप्शंस आर हियर, यू हैव गिवन बायोकेमिकल अल्ट्रेशन, अल्ट्रास्ट्रक्चर चेंजेस, लाइट माइक्रोस्कोपी एंड ग्रॉस. या दिस ऑप्शन इज वेरी मच राइट. अदर ऑप्शन देखो, बायोकेमिकल अल्ट्रेशन हो रहा है, लाइट माइक्रोस्कोपी. सो पहले अल्ट्रास्ट्रक्चरल चेंजेस हो जाते हैं, उसके बाद लाइट माइक्रोस्कोपी होता है, ठीक है. सो जस्ट यू नीड टू रिमेंबर एंड ग्रॉस डिस्क्रिप्शन. सो फर्स्ट there is biochemical alteration, then there is obviously light micro, the ultrastructure changes, then light microscopy, okay. So the other options basically are not the right one option. So this is the right sequence. So the answer to this question will be obviously A, ठीक है. Obviously this is the sequence which I have already explained, कि सबसे पहले क्या हो रखा है, okay. Now this is a flow chart in your Robbins में, बहुत important reversible और irreversible cell injury के बारे में दिखाया गया है. So basically whenever there is an injury, so there will be, firstly there will be reversible injury. So reversible injury is basically swelling, okay, swelling, water swelling देता है, यानी कि hydropic changes इसका classical change होता है. Hydropic changes आर इसका classical changes है, ठीक है. So ये MCQ पूछता है. हॉलमार्क इज सेलुलर स्वेलिंग, ओके, सेलुलर स्वेलिंग. सो जब भी स्वेलिंग होगा पानी जाएगा अंदर, सो व्हाट हैपन स्वेलिंग होगा तो क्या होगा, राइबोसोम से, अब सॉरी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से राइबोसोम डिटैच हो जाएंगे बिकॉज दे हैव अ वीक बॉन्ड ओवर देयर, ठीक है. माइटोकॉन्ड्रिया का स्वेलिंग हो जाएगा, सो एटीपी विल बी, एटीपी फॉर्मेशन एंड एटीपी यूटिलाइजेशन विल नॉट बी डन, ओके. इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का भी स्वेलिंग हो जाएगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन का भी स्वेलिंग हो जाएगा. जो विलाई थे प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, नाउ दोज विलाई विल, बिकॉज ऑफ पानी जाने की वजह से सारे विलाई नाउ दे विल बी डिस्टॉर्टेड, ओके. सो दिस विलाई जो फॉर्म हो रहे थे, ऑब्वियसली नाउ सेलिंग यहाँ पे पानी चला गया तो ऑब्वियसली विलाई विल डिक्रीज, ओके. सो ये सेल, सो ये माइक्रो विलाई, लॉस ऑफ माइक्रो विलाई हो जाता है, ठीक है. एंड ऑब्वियसली जब सारा सेलुलर स्ट्रक्चर्स हो गए, देर कैन बी माइलिन फिगर्स भी बन सकते हैं, ठीक है. माइलिन फिगर्स कैन बी फॉर्म, ओके. सो दिस आर बेसिकली फीचर्स विच आर सीन इन रिवर्सिबल इंजुरी. Then there can be progressive injury, cell membrane हो गया, then you can have amorphous density in the microchondria में formation शुरू हो जाता है, inflammations हो जाते हैं, myelin figures बहुत ज़्यादा बनना शुरू हो जाता है. So this is basically feature of necrosis, okay. And this side this is showing apoptosis. So apoptosis में membrane damage नहीं होता है, क्रोमेटिन का कंडेंसेशन हो जाता है, मेम्ब्रेन ब्लेब्स बनते हैं, ओके. मेम्ब्रेन ब्लेब्स इज मोर ऑफ अ रिवर्सिबल इंजुरी का, ओके. मेम्ब्रेन ब्लेब्स कैन ऑल्सो सीन बी सीन इन रिवर्सिबल इंजुरी, बट मेम्ब्रेन ब्लेब्स आर मोर ऑफ अ मोर सीन इन रिवर्सिबल इंजुरी. सो ये एपोप्टोटिक बॉडीज बना लेंगे, एंड दिस इज बेसिकली एपोप्टोटिक बॉडीज आर फेगोसाइटिस हो जाता है बेसिकली. C1Q भी है, C1Q जो एपोप्टोटिक बॉडीज को क्लीन करता है. नाउ इन इम्यूनोलॉजी वी हैव टॉक्ड अबाउट दैट, ओके. सो दिस इज ऑल अबाउट एपोप्टोसिस. सो यू दिस फिगर, यू शुड रिमेंबर दिस फिगर ऑन योर माइंड. और ये एपोप्टोसिस एंड नेक्रोसिस एंड रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल इंजुरी के डिफरेंस के बारे में बहुत स्वीट अच्छी तरह एक्सप्लेन कर रखा है, ठीक है. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, अ 16-year-old गर्ल with history of suicidal depression swallow a commercial solvent, a liver biopsy is performed to assess the degree of damage of hepatic parenchyma, histological examination demonstrates severe swelling of central lobar hepatocytes, right. So there is severe swelling of hepatocytes. So यहाँ पे देखो swelling हो रखा है, all ये सब hepatocytes क्या होता है, vacuolations दिखा रहे हैं obviously. So severe swelling of the hepatocytes, which of the following mechanism of disease best account for the reversible change noted in the liver biopsy. So basically ये reversible injury के बारे में बताया गया है. Now you can be also given the question यहाँ की reversible injury है नहीं, which of the following mechanism will explain. So basically you need to define severe swelling सिर्फ हो रहा है यहाँ पे, और कुछ ना necrosis और इसका hint नहीं दे रखा है यहाँ पे. So basically this is a reversible injury, and what happened in the reversible injury. So reversible injury we have just talked about, okay, swelling हो जाएगा तो obviously माइटोकॉन्ड्रियल स्वेलिंग होगा और एटीपी का फॉर्मेशन नहीं हो जाएगा. सो डिक्रीज स्टोर ऑफ इंट्रासेलुलर एटीपी विल बी द आंसर टू दिस क्वेश्चन. वेरी सिंपल, नथिंग, नो मोर ब्रेन लगाओ टाइप का क्वेश्चन, ठीक है. नाउ दिस इज अनदर क्वेश्चन, दिस इज एन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी पिक्चर ऑफ रीनल पीसीटी, ओके. रीनल पीसीटी, व्हाट डू ए एंड बी रिप्रेजेंट. सो रीनल पीसीटी का इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप पिक्चर है,
प्रोक्सीमल सेलुलर पीसीटी का प्रोक्सीमल कल्मिनेटिंग ट्यूबल्स। सो इसमें क्या हो गया, सो बेसिकली इट इज आस्किंग अबाउट व्हाट इज द विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू अबाउट। ओके सो रीनल फंक्शन टेस्ट विल बी मार्केटली डिरेंज इन बी, रीनल फंक्शन टेस्ट विल बी मार्केटली डिरेंज इन ए, चेंजेस कैन बी रिवर्स्ड इन बी, ए इज शोइंग इरिवर्सिबल इंजुरी। ओके सो चेंजेस कैन बी रिवर्स्ड इन बी, ए इज शोइंग इरिवर्सिबल इंजुरी। सो सी नाउ यह यू कैन सी दिस इज बेसिकली यह रीनल ट्यूबल्स है, ये ल्यूमिनल एरिया है ना, ल्यूमिनल एरिया में छोटा मोटा ब्लेब्स फॉर्मेशन हो रहा है, यहाँ पे फ्लेब्स फॉर्मेशन हो रहा है, और इस जगह पे जो माइक्रोविलाई थे वो माइक्रोविलाई का लॉस हो रहा है, ठीक है। सो लॉस ऑफ माइक्रोविलाई, ब्लेब्स का फॉर्मेशन, ओके एंड दिस आर द माइटोकॉन्ड्रिया, सो माइटोकॉन्ड्रिया का स्वेलिंग थोड़ा बहुत हो रहा है। सो बेसिकली दिस इमेज इज गोइंग टुवर्ड्स योर रिवर्सिबल इंजुरी, सो ये रिवर्सिबल इंजुरी के तरफ जा रहा है। सी यर देर आर नो माइक्रोविलिया एट ऑल, नो ब्लेब्स फॉर्मेशन, ब्लेब्स भी बहुत कम हो गए एंड माइटोकॉन्ड्रिया का स्वेलिंग बहुत ज़्यादा हो गया। सी माइटोकॉन्ड्रिया का स्वेलिंग बहुत ज़्यादा हो गया। सो दिस इज बेसिकली दिस इमेज इज शोइंग अबाउट द इरिवर्सिबल इंजुरी। ओके दिस इज इरिवर्सिबल इंजुरी दिखा रहा है। नाउ बेसिकली व्हेन यू नो देर इज अ रिवर्सिबल इंजुरी एंड देर इज इरिवर्सिबल इंजुरी, सो बेसिकली इरिवर्सिबल इंजुरी में क्या होगा, इंजाइम्स के बारे में बात करें तो इंजाइम्स एकदम डिरेंज हो जाएगा इरिवर्सिबल इंजुरी में, बिकॉज नाउ इरिवर्सिबल इंजुरी इज मेम्ब्रेन डैमेज हो गया है, ठीक है। तो रीनल फंक्शन टेस्ट विल बी मार्केटली डिरेंज इन बी, यस रीनल फंक्शन टेस्ट विल बी मार्केटली डिरेंज, सो इसका ऑप्शन ए तो राइट है। लेट्स सी अदर ऑप्शन, रीनल फंक्शन टेस्ट विल बी मार्केटली डिरेंज इन ए, ए में इट्स स्टिल रिवर्सिबल इंजुरी, मेम्ब्रेन हैज नॉट डैमेज, सो इमेज रीनल फंक्शन टेस्ट में कुछ ज़्यादा असर नहीं आएगा। चेंजेस कैन बी रिवर्स्ड इन बी, सो बी इज इरिवर्सिबल इंजुरी, सो दिस कैनॉट बी रिवर्स नाउ। ए इज शोइंग इरिवर्सिबल इंजुरी, नो ए इज शोइंग रिवर्सिबल इंजुरी, ठीक है। सो द आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी बेसिकली ए, सो दिस वे दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड, सो दिस क्वेश्चन बेसिकली दिस इज द इमेज इज इन योर रॉबिन, सो दिस क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड दिस वे। ओके इट हैज नॉट बीन आस्क्ड, जस्ट आई हैव फ्रेम्ड कैसे पूछा जा सकता है इसको। आपको सिंपली ये भी पूछ सकता है ए एंड बी क्या है, ए रिवर्सिबल, बी रिवर्सिबल, बी रिवर्सिबल, ए रिवर्सिबल, ऐसे सिंपली इसको घुमा के भी पूछ सकता है। ओके और दे कैन ऑल्सो आस्क दिस, ऐसे थोड़ा इसको और आगे तक ले जाके नेक्स्ट लेवल का भी पूछ सकता है, ठीक है। सो दिस इज बेसिकली पीसीटी, पीसीटी में देखो ल्यूमिनल साइड है, ये ल्यूमिनल साइड में लॉर्ड ऑफ माइक्रोविलियाज प्रेजेंट है, माइक्रोविलाई, ऑल माइक्रोविलाई आर लॉस्ट ईयर, सो माइक्रोविलाई लॉस्ट हो गया, यहाँ पे ब्लेबिंग हो गया थोड़ा बहुत, ठीक है। सो बेसिकली एंड दिस माइटोकॉन्ड्रिया एंड सी ईयर दिस माइटोकॉन्ड्रिया स्वेलिंग दिख रहा है, ठीक है। सो अल्ट्रासेक्स रिवर्सिबल सेल इंजुरी में क्या होता है, सच एज ब्लेबिंग, ब्लंटिंग एंड लॉस ऑफ माइक्रोविलिया दिखेगा, माइटोकॉन्ड्रिया स्वेलिंग हो जाएगा एंड स्मॉल एमॉर्फस डेंसिटीज दिखना शुरू हो जाएगा, एक्यूमुलेशन ऑफ माइलिन फिगर हो जाता है इन द साइटोसोल कंपोज ऑफ फॉस्फोलिपिड डिराइव फ्रॉम द, सो बेसिकली माइलिन फिगर किस चीज़ का है वो हमें पता है, दे आर द फॉस्फोलिपिड्स वी आर डिराइव फ्रॉम डैमेज मेम्ब्रेन्स, जो मेम्ब्रेन डैमेज होते हैं उसका फॉस्फोलिपिड्स है। डायलेशन ऑफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो जाएगा, डिटैचमेंट ऑफ पॉलीराइबोसम्स वहाँ से, सो प्रोटीन का फॉर्मेशन कम हो गया, न्यूक्लियर अल्ट्रेशन विद डिसइंटीग्रेशन ऑफ ग्रेनुलर एंड फिब्रल एलिमेंट्स भी दिखेगा, ठीक है। नाउ दिस अनदर इमेज शोइंग सेम थिंग, हायर व्यू ऑफ सेम थर्ड इमेज, तो ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ये माइटोकॉन्ड्रिया सब स्वेलिंग हो रखा है, ओके माइटोकॉन्ड्रिया स्वेलिंग एंड सी दिस माइटोकॉन्ड्रिया आर शोइंग डेंस डिपॉजिट, सो ये दिस माइटोकॉन्ड्रिया आर शोइंग डेंस डिपॉजिट, सो डेंस डिपॉजिट माइटोकॉन्ड्रिया भी दिख सकता है। ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ये कंस्ट्रिक्टेड हो रखा है, ये माइटोकॉन्ड्रिया कंस्ट्रिक्शन हो रखा है, ठीक है। सो बेसिकली दिस यू कैन सी इन केस ऑफ इरिवर्सिबल इंजुरी, सेम उसी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के पिक्चर को इफ़ यू सी लाइट माइक्रोस्कोप में, सो दिस ए इमेज इज शोइंग अ नॉर्मल ट्यूबल्स, और रीनल ट्यूबल्स के नॉर्मल दिखा रहे हैं, ये देखो न्यूक्लियस, इसनोफिलिक साइटोप्लाज्म, सो नॉर्मल ट्यूबल्स दिखा रहे हैं। नाउ सी कंपेयर दिस विद दिस इमेज, सो ये ज़्यादा इसनोफिलिक हो गया है, इसनोफिलिया बढ़ गया है, ये ट्यूबुलर नेक्रोसिस थोड़ा थोड़ा होने लग गया है ना, ट्यूबुलर डिस्टॉर्शन भी प्रेजेंट है, सो बेसिकली दिस इज रिवर्सिबल इंजुरी एंड नाउ यह सी दिस कमिंग बैक टू दिस, यहाँ पे सारा नेक्रोसिस हो गया, न्यूक्लियस का लॉस हो गया, सारा नेक्रोटिक सेल्स दिख रहा है एंड ट्यूबुलर स्ट्रक्चर यू आर नॉट एबल टू अप्रिशिएट दिस ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स एकदम से, सो बेसिकली दिस इज नेक्रोसिस हो रखा है, ये रिवर्सिबल इरिवर्सिबल इंजुरी हो गया, ठीक है, ये इरिवर्सिबल इंजुरी हो गया, ठीक है। सो ए इज नॉर्मल, बी इज रिवर्सिबल इंजुरी, सी इज इरिवर्सिबल इंजुरी। अगेन दिस इज अनदर इमेज,
सो ये अगेन वेज शेप दिखा रहा है, तो ये कॉग्निटिव नेक्रोसिस वी कैन इजिली से, एंड सम दिस ऑल्सो ये एक नॉर्मल रीनल दिखा रहा है, सो ये ग्लोमेरुलाई दिखा रहा है और ये ट्यूबल्स दिखा रहा है, इंटरस्टिशियम विद ट्यूबल्स दिखा रहा है, ठीक है। सो यू सी दिस साइड स्टिल द आर्किटेक्चर इज मेंटेन, आर्किटेक्चर इज मेंटेन बट सेल सब चले गए हैं, ठीक है, न्यूक्लियाई सब लॉस हो गया, सो दिस इज बेसिकली अ कॉग्निटिव नेक्रोसिस, ठीक है। नाउ अनदर क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग बेस डिफाइंस द इमेज, सो ये बेसिकली सेल एज अ बेसिक यूनिट से लिया गया है, सो सी ऑल 9+2 अरेंजमेंट ऑफ द सेल्स दिख रहा है, ये 9 बीच में इधर 2 है और यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, सो 9+2 अरेंजमेंट दिख रहा है, सो 9+2 अरेंजमेंट बेसिकली 9, 2+2, 2 सेंटर में, ये अरेंजमेंट किस में दिखता है, सीलिया में दिखेगा, सेंट्रल और बेसल बॉडी में क्या दिखेगा, 9, 3, 0, यानी कि ये साइड में सब 3, 3 का पेयर बना के बनेगा और सेंट्रल बॉडी नहीं होता है, ठीक है, सेंट्रल में नहीं होता है, ठीक है। सो 3, सो 9 to the power 3+0 का अरेंजमेंट होता है, वी हैव टॉक्ड अबाउट ऑल दिस इन आवर थ्योरी क्लासेस आल्सो, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन ऑफ किडनी ऑफ अ पेशेंट विद एक्यूट रीनल फेलियर एंड ब्लड प्रेशर, सो ब्लड एक्यूट रीनल फेलियर है इसका और ब्लड प्रेशर भी बढ़ा हुआ है, सो मैलिग्नेंट हाइपरटेंशन है, सो मैलिग्नेंट हाइपरटेंशन सीधा सीधा किस में डील करेगा, फिब्रिनोइड नेक्रोसिस में, सो इसका आंसर बेसिकली ये रेडिश पार्ट ये जो बन रहा है ये ऑल फिब्रिनोइड नेक्रोसिस है ब्लड वेसल में, ठीक है, सो दिस इज फिब्रिनोइड नेक्रोसिस। आई एम गोइंग फास्ट, सो अगेन व्हाट काइंड ऑफ एडाप्टेशन इज ऑकरिंग इन द गिवन इमेज, सो ये तो बेसिकली हाइपरट्रॉफी दिख रहा है, ओके, सो ये रॉबिन्स में दिख रहा है हाइपरट्रॉफी, सिंपल वी हैव डिस्कस अबाउट ऑल दिस थिंग, वी हैव टॉक्ड अबाउट दिस ऑल्सो कि इंट्रिंसिक माइटोकॉन्ड्रियल पाथवे एंड एक्सट्रिंसिक पाथवे कैसे काम करता है, सो वी हैव टॉक्ड अबाउट दिस एपोप्टोसिस, सो यू कैन, दिस इज इन योर रॉबिन्स, ये फ्लोचार्ट वेरी इंपॉर्टेंट, यू कैन, यू शुड नो अबाउट दिस फ्लोचार्ट ऑल्सो, ओके, सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम पॉट, अगेन दिस इज अ डेथ रिसेप्टर, सो ये बस आपको फिर से वो दिखाने के क्रॉस टॉक हो रहा है, सो कैस्पेसिस 8 विल कन्वर्ट दिस बीड इंटू ऑब्वियसली क्लिप्ड बीड और ट्रंकेटेड बीड में कन्वर्ट करता है एंड ऑब्वियसली दिस विल एक्टिवेट अपोप्टोसिस, सो ये क्रॉस टॉक के बारे में बताने के लिए है, अपोप्टोसिस का क्रॉस टॉक, अगेन आई एम टॉकिंग अबाउट, आई हैव टॉक्ड अबाउट दिस क्रॉस टॉक ऑलरेडी, सो दिस इज टॉकिंग अबाउट द क्रॉस टॉक इन एपोप्टोसिस, ओके, एंड ये सिर्फ अगेन एपोप्टोसिस का फ्लो चार्ट है, ओके, फ्लो चार्ट ऑफ एपोप्टोसिस, सो यू, आई हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट दिस फ्लो चार्ट, सो यू कैन, सो वी आर टॉकिंग फ्लो चार्ट tables and we are talking about this, so this again this is another question, here this is the skin biopsy of patient of scleroderma, what is the best explanation of this image, so basically scleroderma ke wajah se this is a skin biopsy, so what is happening, so the epidermis is thinning out aur yahan pe jo appendages tha appendages sab gayab hai, ओके, सो यहाँ पे जैसे कि ग्लैंड्स हो गए, हेयर फॉलिकल्स हो गए, वो सब गायब है, कुछ भी नहीं प्रेजेंट है और सब पूरा फाइब्रोसिस देख रहा है, ठीक है, तो ये क्लासिकल सिस्टमिक स्क्लेरोसिस का फीचर है और इसमें क्या हो रखा है, तो द मेन थिंग क्या हो रखा है यहाँ पे, सारे प्रोटीन पार्ट और सारे एपिथेलियल लेयर्स एट्रोपी हो रखा है, ठीक है, सो दिस इज एट्रोपी, सो द आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी एट्रोपी, ठीक है। देयर इज अनदर क्वेश्चन, द इमेज इज शोइंग नॉर्मल लीवर सेल विथ लीजन ए, सो दिस इज नॉर्मल लीवर सेल्स एंड दिस इज देयर इज अ लीजन ए, ओके, सो बेसिकली द चेंज इज द हॉल विच स्टेटमेंट इज करेक्ट फॉर दिस लीजन, सो इस लीजन के लिए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, द चेंज इज द हॉलमार्क ऑफ इरिवर्सिबल इंजुरी, द चेंज इज द हॉलमार्क ऑफ रिवर्सिबल इंजुरी, द चेंज इज हाइपरट्रॉपिक एडाप्टेशन और चेंज इज एट्रोपिक एडाप्टेशन, ओके, सो बेसिकली एक नॉर्मल लीजन विथ लीजन ए दिख रहा है, यहाँ पे सब एडिमेटस हो रखा है, ओके, लीवर, सो बेसिकली दिस इंजुरी इन द लीवर इज बेसिकली अ रिवर्सिबल इंजुरी, ओके, सो इंजर्ड सेल विच आर स्वलन पेल एंड वैगुलेटेड, सो दिस आर वैगुलेटेड एंड हाइड्रोपिक चेंजेस इज क्लासिकल हाइड्रोपिक चेंज इज क्लासिकल फीचर ऑफ रिवर्सिबल चेंज इंजुरी, ठीक है, हाइड्रोपिक चेंजेस है तो हाइड्रोपिक डिजेनरेशन बेसिकली इज अ क्लासिकल फीचर ऑफ रिवर्सिबल चेंज इंजुरी, ओके, सो बेसिकली वी नो दिस, क्यों एटीपी घट रहा है, ओके, इंजुरी हो रहा है, एटीपी घटने की वजह से एनएडीपी एटीपीएस पाथवे में प्रॉब्लम हो गया एंड बिकॉज ऑफ दैट एनएडीपीएस पाथवे एनए विल बी एंटरिंग इनटू द सेल एंड एनए अलोंग विद इट्स टेक आल्सो वाटर, पानी को भी लेके जाएगा, ठीक है, सो दैट इज सिंपल फेनोमेनन ऑफ स्वेलिंग, सो दिस टेबल इज एक्सप्लेनिंग यू अबाउट डिफरेंस बिटवीन द रिवर्सिबल इंजुरी
एंड इरिवर्सिबल इंजुरी, ठीक है, रिवर्सिबल एंड इंजुरी, इरिवर्सिबल इंजुरी के डिफरेंस के बारे में बताया हुआ है. सो बेसिकली दिस आर रिवर्सिबल इंजुरी, सेलुलर स्वेलिंग और हाइड्रोपिक चेंज इज द अर्लीस्ट चेंजेस, ब्लेब्स फॉर्मेशन आर मोर इन रिवर्सिबल इंजुरी, लॉस ऑफ माइक्रोविलाई होगा, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम स्वेलिंग होगा, माइलिन फिगर्स आर साइटोप्लाज्मिक बॉडी विद द कंसेंट्रिक होल्स ऑफ मेम्ब्रेन डिराइव फ्रॉम द डैमेज ऑफ द मेम्ब्रेन, ओके, सेल मेम्ब्रेन. सो यहाँ पे स्पेलिंग्स गलत है. माइलिन फिंगर्स अपेयर्स ड्यूरिंग रिवर्सिबल इंजुरी बट दे आर ऑल्सो प्रोड्यूस इन इरिवर्सिबल इंजुरी, सो रिमेंबर दैट, ओके. क्लम्पिंग ऑफ द न्यूक्लियर क्रोमेटिन, एक्यूमुलेशन ऑफ लिपिड वैक्यूल्स इन द साइटोप्लाज्म, स्मॉल फॉस्फोलिपिड रिच एमरफस डेंसिटीज भी बन जाता है रिवर्सिबल इंजुरी में, ओके. इरिवर्सिबल इंजुरी, द मेम्ब्रेन डैमेज इज द हॉलमार्क ऑफ इरिवर्सिबल इंजुरी. सो यू कैन सी लार्ज एमरफस डेंसिटीज इन द माइटोकॉन्ड्रिया, ओके, देर कैन बी एक्यूमुलेशन ऑफ साइटोप्लाज्म कैल्शियम एंड अदर मटेरियल्स इन द माइटोकॉन्ड्रिया. इंट्रासाइटोप्लाज्मिक माइलिन फिगर्स कैन ऑल्सो अकर इन दैर. सो न्यूक्लियर चेंजेस, यू कैन सी पिक्नोसिस, कार्योहेक्सिस एंड कार्योलाइसिस, ओके, डिग्रीज बेसोफिलिया विल बी देयर एंड ऑब्वियसली ईस्नोफिलिया विल इंक्रीज. सो दिस आर द चेंजेस विच यू सी इन ई रिवर्सिबल सेल इंजुरी, ओके. सो रिवर्सिबल सेल इंजुरी एंड ई रिवर्सिबल सेल इंजुरी वी हैव डिस्कस इन आवर थ्योरी क्लास ऑल्सो. सो विच ऑफ द फॉलोइंग विल एक्सप्लेन द फेनोमेनन सीन इन द इमेज. सो इमेज में देखो ये ग्लोमेरुलाई है, सेल सब गायब है, सेल है ही नहीं यहाँ पे, सिर्फ आर्किटेक्चर मेंटेन है ग्लोमेरुलाई का. सो दिस ये क्या है, ये बेसिकली कोगुलेटिव नेक्रोसिस है, ठीक है, वेरी इजी क्वेश्चन. नाउ दिस इज सम सिक्रीशन दिख रहा है, कुछ मटेरियल दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है. सो कुछ मटेरियल दिख रहा है, सो ये देखो ये मेडुसा हेड जैसा दिख रहा है. सो ऑल येल्लो इस बिलीरुबिन जैसा पार्ट, ये मेडुसा हेड जैसा दिख रहा है ये बड़ा सारा, ठीक है. सो ये कुछ मटेरियल डिपॉजिटेड हो रखा है सेल में. सो व्हाट इज दिस, विच ऑफ द फॉलोइंग इज दिस मटेरियल. सो बेसिकली ये क्या है, हेमेटोइडिन है, दिस इज अ हेमेटोइडिन नॉन फेरस रेडिश ब्राउन पिगमेंट कंटेनिंग पायरोल, इनडायरेक्ट बिलीरुबिन कंटेन करता है. सो ये दिस अ नॉन रेडिश ब्राउन पिगमेंट, ओके. सो दे आर द कंपोज ऑफ थीन थ्रेड लाइक फिलामेंट्स अरेंज इन ए स्टार शेप क्लस्टर्स, ऑल्सो कॉल एज मेडुसा हेड भी कहते हैं इसको. मैक्रोफेजेस आर अनेबल टू अप्रोच, सो मैक्रोफेजेस क्या होता है, इरिथ्रोसाइट्स जहाँ पे डैमेज हो रहे हैं, दी कांट अप्रोच देयर एंड हैंस देर विल रिलीज ऑफ द हेमोग्लोबिन. सो हेमोग्लोबिन का आयरन और ये सब रिलीज हो जाएगा एंड हैंस दिस रिलीज ऑफ आयरन एंड क्रिस्टलाइजेशन ऑफ रेसिडुअल मटेरियल विल कंबाइन विद, दे विल ऑल्सो कंटेन द पायरल रिंग और द बिलीरुबिन एंड हैंस दे विल द हेमेटोइडिन इज फॉर्म. सो हेमेटोइडिन इज बेसिकली इंट्रासेलुलर इंडोजिनस पिगमेंट ऑफ हेमेटोइडिन जो कि हेमोग्लोबिन और इससे आयरन और क्रिस्टलाइन सब्सटेंस से बन रहा है, जहाँ पे पायरोल बिलीरुबिन का भी कम्बिनेशन हो रहा है. नाउ अगेन दिस अ फिगर विच इज अ पर्सन विच इज प्रेजेंट विथ हेमेटोमेसिस. सो पर्सन विथ हेमेटोमेसिस यानी कि ब्लडी वोमिट से प्रेजेंट कर रहा है, हिज अपर जी आई शोज फॉलोइंग पिगमेंट. सो अपर जी आई विथ शोइंग दिस पिगमेंट, सो ये ब्लैकिश कलर का पिगमेंट. सो विच ऑफ द फॉलोइंग बेस्ट एक्सप्लेन द पिगमेंट, सो दिस इज हेमेटेडिन, हेमेटोइडिन, हेमेटोजोइडिन और हेमोसिड्रिन, ओके. सो बेसिकली ये ब्लडी वॉमिटिंग हो रहा है इसको. सो देर आर सम पिगमेंट डिपोजिटेड देर. सो ब्लडी ब्लड कलर का और ब्लैक कलर का क्यों आ रहा है, बिकॉज ऑफ हेमेटिन, ओके, हेमेटिन. सो हेमेटिन बेसिकली ब्लैकिश ब्राउन पिगमेंट है. द सब्सटेंस डेवलप्स इन अपर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट हेमरेज व्हेन द हेमोग्लोबिन कम्स इन कॉन्टैक्ट विद हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ओके. सो ये ब्लैक कलर क्यों आ रहा है, जब हेमोग्लोबिन जब रिलीज हो गया तो अब और GIT में ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड से कंबाइन हो जाएगा एंड हैंस इट कम फॉर्म्स अ ब्लैक कलर. सो वोमिटेड ब्लड इन द ब्लैक दैट इज हेमेटिमेसिस होता है इस पेशेंट को, ठीक है. हेमेटोजोइडिन इज अनदर टाइप ऑफ एक्यूमुलेशन ऑफ द सब्सटेंस. सो दे आर ब्राउनिश ग्रे मलेरियल पैरासाइट, ओके. हेमेटोजोइडिन दे आर ब्राउनिश ग्रे मलेरियल पैरासाइट होता है, पार्शियली क्रिस्टलाइज हेमेटिन कहते हैं इसको. द सब्सटेंस इज फॉर्म बाय लिविंग मलेरियल पैरासाइट इन इरिथ्रोसाइट्स. पैरासिटिज्म इज स्टोर्ड इन द सेल ऑफ द रेटिकुलो इंडोथेलियल सिस्टम, ओके. सो देन अनदर इज हेमोसिड्रिन. सो हेमोसिड्रिन इज द फेरस येल्लो ब्राउन पिगमेंट दैट इज फ्री ऑफ पायरोल. सो दिस इज, इसमें पायरोल नहीं होता, बिलीरुबिन नहीं होता, सिड्रिन नहीं होता, इज अ येल्लो ब्राउन पिगमेंट. सो रिक्वायर्स 2 days टू डेवलप. द सब्सटेंस फॉर्म्स ओनली इन द लिविंग सेल दैट ऑल्सो स्टोर द फैगोसाइट आयरन इन द फॉर्म दैट इज सेल्स ऑफ रेटिकुलो इंडोथेलियल. दिस प्रोड्यूसेस ब्राउन डिस्कलरेशन, ओके. सो ये ब्राउन कलर डिस्कलरेशन का होता है. सो ये पिगमेंट हो सकता है, सो हेमेटोइडिन हो सकता है, हेमेटोजोइडिन. सो ये सब पे पिगमेंट क्या है, दिस आर ऑल रिलेटेड विद द हेमोग्लोबिन से रिलेटेड, ठीक है. हेमेटोइडिन, हेमोसिड्रिन, हेमेटोइडिन हो सकता है, हेमेटोजोइडिन हो सकता है, हेमेटिन हो सकता है, ठीक है. सो दिस ऑल आर द पिगमेंट्स यू कैन सी.
So today we will do this much of image based questions. So we have tomorrow again, we have lot of image based questions we need to cover. Okay, so we'll do tomorrow again, next class, not tomorrow, actually day after tomorrow. So we'll meet day after tomorrow in another MCQ based class, a special class. So today's class was basically defining your cellular adaptation and all. So all the images or which can be classically asked in the exam. Tomorrow also there are some images which are related with the cellular immunology, cellular obviously adaptation and all. But today we'll conclude here. It's going to be a too long class, so we have some more slides which have some more images which are related to today's class, apoptosis and all. And also we have some some of the flow charts and some of the tables regarding to your other chapters also. So we have only used today, we have the images which are shown are basically of chapter 1. So we'll be doing tomorrow chapter 2 and chapter 3 general path images also. So I think we might need one more class of MCQ basis special class. So basically tomorrow we'll do as much as we can do, and we'll add if with the not, then we can do in the next day also the same. Now coming to the MCQ of the day, basically we have aajka MCQ pucha gaya tha. So basically this was what is happening in this question. So this question is basically so easy, nothing difficult in this question. So you need to know about normal Gaussian curve. So whenever if you know about the normal Gaussian curve, so the normal Gaussian curve mein kya hota hai, center mein mean, median, mode yahan pe present hota hai, theek hai? Mean, median and mode are present here in the normal Gaussian curve. Now there this normal Gaussian curve, there can be right shift or the left shift. Okay, so right shift basically Modi is rightist. Okay, so Modi is rightist matlab isme kya hona chahiye, Modi sabse upar hona chahiye, but actually Modi sabse piche reh gaya. Modi rightist hai fir bhi sabse piche hai. So basically you can remember that, and then obviously mode will be sabse least in this. So right skewed and the right left skewed aapko pata hona chahiye, and leftist, so Modi should be behind, but Modi सबसे आगे है leftist, so just opposite है. okay, rightist and leftist का phenomenon लगा लो government वाला. So you can remember right shift में क्या हो रहा है, so right shift में basically positive skew हो रहा है, so right shift is a positive skew, so this is a normal where there is no skew, the mean, median, mode are at one place, so there is a positive direction, so right skew हो रहा है, so right skew हो रहा है basically, and there is a negative skew, so negatively skew, that is negative direction. okay, so this is negative skew. So here Modi is higher in the negative skew, so mode, so mean is greater than median is greater than in this case negative skew mein mode is greater than median is greater than mean hota hai. okay, and here positive skew mein mean is less than obviously mean is greater than, so mean is greater than median is greater than mode. okay, so this is basically positive skew. okay, positive skew, so mode will be least in this case of positive skew. So yahan pe basically these are the positive skew and the negative skew and normal skew. So if you know this, so hamare mein kaun sa ho raha hai, ye positive skew ho raha hai. okay, ye positive skew ho raha hai. okay, yahan pe aise positive skew ho raha hai in our table, you can see. So you are seeing the, so a is your mode. okay, a kya hai yahan pe, a hamara kya hai, a basically mode hai, b basically mean hai, aur c basically kya hai hamara, मीन है. ठीक है, सी मीन है, सो ए इज मीडियन, बी इज मोड एंड सी इज मीन. सो यहाँ पे हमारा सी ऑप्शन हो जाएगा. ठीक है सी ऑप्शन हो जाएगा. सो ये एंड सेंट्रल टेंडेंसी इज मीन, मीडियन एंड मोड. सो सेंट्रल टेंडेंसी है, यू नीड टू रिमेंबर दिस. सो नाउ यू कैन ऑल्सो रिमेंबर दैट कि नॉर्मल गॉसियन स्केल में मीन, मीडियन, मोड बराबर होता है. राइट स्क्यू अथवा राइट पॉजिटिव स्क्यू डिस्ट्रीब्यूशन में मीन इज ग्रेटर देन मीडियन इज ग्रेटर देन मोड. ओके, सो मोड, सो राइट स्क्यू में इट्स विल बी राइटिस्ट, मोडी ऊपर होना चाहिए था बट मोड इज लेस. एंड लेफ्ट स्क्यू में मीन इज लेस देन मीडियन इज लेस देन मोड. ओके, सो मोड इज ग्रेटेस्ट ओवर यार, सो मोड सबसे हाई होता है लेफ्ट स्क्यू में. ओके, सो नाउ मस्ट अफेक्ट, यू कैन ऑल्सो रिमेंबर दिस दैट मस्ट अफेक्टेड मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी इज मीन, least affected measure of central tendency is mode, and most preferable measure of central tendency is mean. okay, central tendency ke bare mein, so you just learn about central tendency, you learn about the positive skew and the negative skew. okay, then you can solve these questions.
So we end today's our class over here. Hope and hope to see you in tomorrow's or the day after tomorrow's class. We have lot of images left, so we'll do lot of images on that day also. And obviously don't be afraid of images. Images are basically more easy to solve. And you can subscribe on Academy. Obviously on Academy is a very beautiful platform. जैसे कि आज मैंने इमेज कराया और टीचरों ने बहुत इमेज इमेजेस करा सकते हैं करा रखा है. सो जस्ट यू कैन बी इक्विप्ड विद एवरी काइंड ऑफ क्वेश्चंस बाय सब्सक्राइबिंग टू अन अकेडमी. ओके सो यू कैन सब्सक्राइब विद माय कोड आल्सो ANLIVE. ओके सो यू कैन यूज़ दिस कोड टू गेट 10% डिस्काउंट. थैंक यू वेरी मच एंड सी यू आफ्टर टुमारो. हैव अ ग्रेट डे.